हेलो, नमस्ते मैम। बस मैम, नमस्कार। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। गुड मॉर्निंग मैम। पहले सभी पार्टिसिपेंट्स को मेरी एक विनंती है कि अपने जो माइक है वो आप बंद करें। SS कटोरे, डॉक्टर सुभाष, प्लीज आपके माइक बंद करो। गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। माय हंबल होमेज टू डॉक्टर भाऊसाहेब पंजाबराव देशमुख, फाउंडर प्रेसिडेंट ऑफ श्री शिवाजी एजुकेशन सोसायटी अमरावती। रिस्पेक्टेड अवर चीफ गेस्ट, अवर प्रिंसिपल डॉक्टर सुरेंद्र जिजदा सर। रिस्पेक्टेड अवर टुडेज एमिनेंट रिसोर्स पर्सन डॉक्टर रेखा शर्मा मैडम, यूजीसी एचआरडीसी आरटीएमएस नागपुर। अवर आईपीएससी कोऑर्डिनेटर डॉक्टर कुलभूषण मेघे सर and our program coordinator Dr. Praveen Ghosekar sir, all the faculty members from Haryana, Punjab, Tamil Nadu, Calcutta and Maharashtra, and my dear students, welcome to all of you in this webinar. Our today's topic is Swayam and how to develop your own MOOC course. In last 2 years, we are suffering from COVID-19 and lockdown. Online learning is a platform to develop our knowledge and skills. Swayam NPTEL content is useful in filling the gap for teaching and learning. Swayam is a program initiated by Government of India and designed to achieve the three cardinal principles of education policy, namely access, equity, and quality. The objective of this program is to take the best teaching and learning resources to everyone, including the most disadvantaged ones. MOOC. Massive Open Online Courses. Massive Open Online Courses are available for anyone to enroll. MOOCs provided an affordable and flexible way to learn new skills, advance your career, and deliver quality educational experiences at scale. So, Swayam and MOOC is a very good platform to enrich your knowledge and skills. Now, I would like to request Dr. Surendra Jiskar sir, our principal, to say something about today's topic. Jiskar sir. Salutations to Rashtra Sant Tukdoji Maharaj and our founder president, Dr. Punjabrao Deshmukh. Today's eminent speaker, Professor Dr. Rekha Sharma ma'am, our coordinator, convener, Dr. Vaishali Malode madam, co-coordinator, Dr. Praveen Ghosekar sir, IQSC coordinator, Dr. Kulbhushan Meghe, and all my dear friends. Like, today's topic is Swayam and developing your own MOOC contents course. Swayam, as you are aware, Swayam is an e-learning platform that is a study web of active learning for young aspiring minds. Now, this is based on three cardinal principles of education, which is
imbibed in new education policy. That three cardinal principles are access, equity, and quality. The basic, their motto was education should be, it should have an access. Access each and every one. And in education, there should be a equity. And delivering this education, there should be an quality, like what the NAT says, it's quality assurance. Now, Swayam, it has got four quadrants, a video lecture, specially prepared reading material which can be downloaded, self-assessment test, and online discussion. Please mute your mics. Please mute your mics. And Swayam MOOCs, that is massive open online courses. It's a model of delivering learning content that anybody who wants to learn, who wants to take the course, there is no binding. And the difference between the physical mode and the online, MOOCs, is that in physical mode, the teacher has got an access to move around the classes and have an access of interaction. While when you talk of MOOCs, it doesn't have that. But the advantage is that there is no limit for attendees. It is massive. Therefore, it is known as massive. There is no limit. Anybody who wants to take this course, they are welcome. And it can be very, very creative. You can show videos, you can show clippings, you can show clips. Do whatever you want to show, you can make your course more interesting, animation and everything. Now, in 2010, it was three gentlemen who came forward and started a company. It's known as umai.inc. It's based at San Francisco. It was started by Aaron Bally, Gagan Biani, and Otke Kahl. In 2010, they came out with this. Now they have got 46 million students with 1,75,000 courses and 60,000 teachers, 25 language worldwide. In fact, Rekha madam, I wanted you to conduct this entire session offline, and it's before COVID. We had developed a recording studio in our college, and as we had a long discussion before, long back, there is a company from Hyderabad to whom I have contacted. They come and teach you how to prepare this course material. I wanted to involve you and teach our faculty how all the expertise of course content and the making of course content. And then later on, these faculty will go to other colleges to train them. We have got 11 interactive boards with us, because now there is a massive disruption in education field. Metafic and Microsoft has come into education, in school education, with artificial intelligence and sentiment analysis, as everybody knows, with a massive investment in this field. And now when the students will come to the college, and if you are not prepared, they will not join your college. They'll go somewhere else. And like what happened in municipal corporation schools in Nagpur and everywhere, because they were not up to the mark, the same thing will happen to all the colleges, aided and non-aided colleges of a year. That forecasted, I have done. We are prepared. Dhanvate National College is fully prepared. Our staff is fully prepared. And with the help of madam, your help, definitely we'll achieve you. And thank you for coming. It's my personal appreciation. Thanks to you, madam. And I wish all the attendees good luck. Thank you. Namaskar. Thank you, sir, for your valuable guidance and appreciation.
So this is the time to introduce our eminent speaker, Dr. Rekha Sharma Madam, whom every person knows, Madam. Dr. Rekha Sharma Madam is an associate professor in UGC Human Resource Development Center, Rashtrasant Tukdoji Maharaj Nagpur University, Nagpur, since March 2004, and is actively engaged in research and training, having received PhD in Foods and Nutrition from Rashtrasant Tukdoji Maharaj Nagpur University. She continued her research and has so far been able to publish 72 research papers in national and international journals and presented 16 research papers in the conferences, four of them being awarded the best research papers. A profile writer, her book on wheat germ has been highly appreciated. Eight of her students have been awarded PhD under her guidance, and one more student is on her way to complete the research. She has vast experience of teaching of about 2 decades. She has worked as research assistant in UNICEF assisted projects, namely nutrition, health education, environmental sanitation, and mother and child health care, MCH. At UGC HRDC, she has coordinated many orientation programs, refresher courses, short-term courses, and workshops for academic administrators and principals. Her major areas of interest are higher education, ICT in education, research methodology, statistical tools, women's studies, and nutrition. She is convener of Nutrition Society of India, Nagpur chapter. She is Swayam Coordinator of Rashtrasant Tukdoji Maharaj Nagpur University, Nagpur, and has conducted several awareness programs on Swayam and MOOCs. So I request Dr. Sharma Madam to deliver his speech, her speech. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, Dr. Vaishali, for your elaborate introduction, my introduction. Thank you so much. And at the outset, I thank Dr. Jiskar, sir, for organizing this program and for inviting me for this program. Thank you so much, sir. Jiskar, sir, thank you so much. May share karti hu screen. I'm sharing my screen. Please let me know once it is visible. Great. Madam, screen ho rahi share? Yes, ma'am. I think I'm able to share now. सर ने काफी अच्छा शुरू में बताया है आपको हिस्ट्री भी बता दिए आई विल बी गिविंग माय लेक्चर इन इंग्लिश इट विल बी पार्टली इन हिंदी एंड इंग्लिश क्योंकि यदि मैं जानती हूँ यदि पूरा अंग्रेजी में बोलूंगी तो शायद कुछ लोग ऐसे जो उसको समझ नहीं पाएंगे अच्छे से सो माय लेक्चर विल बी ऑन स्वयम एंड मुक्स एज डॉक्टर वैशाली मालोदे हैज इंट्रोड्यूस्ड सो लेट मी स्टार्ट विथ माय फर्स्ट स्लाइड yes, I'll be speaking about 17x17 digital initiatives. But now, since other things have come, please mute yourself. Please mute yourself. आप म्यूट कर दीजिए अपने आप को, अदरवाइज आप सुन नहीं पाएंगे कुछ. Please mute yourself. So 17x17 digital initiatives, then MOOCs, then Swayam, then we will see what is UGC MOOC, thereafter ARPIT, then EPG Pathshala, and finally we will see what is Swayam Prabha. So ये यदि एक मिनट में इंटरनेट में क्या होता है यदि हम ये देखना चाहते हैं तो हमें दिखेगा कि एक मिनट यानी 60 seconds में हम यहाँ से यदि शुरू करते हैं फेसबुक 1.4 मिलियन स्क्रोलिंग्स होती है 21.1 मिलियन टेक्स्ट मैसेजेस भेजे जाते हैं यूट्यूब में 500 आवर्स ऑफ कंटेंट इज अपलोडेड एंड इफ यू विल गो ट्विटर टिंडर आप यहाँ सब सब देखेंगे और फाइनली आपको 69 मिलियन मैसेजेस आर सेंट यहाँ पे आपको दिखेंगे व्हाट्सएप पे मैसेजेस
कितने लिंक्डइन में कितने कनेक्शंस होते हैं, ये सब एक मिनट में उतना होता है. एक मिनट में प्लीज म्यूट योरसेल्फ, प्लीज म्यूट. सो एक मिनट में इंटरनेट में इतनी सारी चीजें होती है. यदि एंटरटेनमेंट की इतनी सारी चीजें होती है तो पढ़ाई क्यों नहीं हो सकती. एंड देन कोरोना हैज टॉट अस दैट यस एजुकेशन वी कैन डू एजुकेशन ऑल्सो यूजिंग दिस इंटरनेट. और कोरोना के बाद में हमने पढ़ाई भी इससे शुरू कर दी. जब पूरे वर्ल्ड में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन चालू था हायर एजुकेशन में, उस समय हमारे कंट्री में फिर हमने भी सोचा कि हमारे यहाँ भी इसके कुछ चीज़ें आगे होनी चाहिए, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए. और उसके बाद में NMEICT नेशनल मिशन ऑन एजुकेशन थ्रू इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी स्टार्ट हुआ. और जिन्होंने टीचिंग एंड लर्निंग प्रोसेस जिसमें सिटी यूज करते हुए ज्यादा से ज्यादा लर्नर्स हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस को मिलना चाहिए स्टार्ट हुआ. एंड दिस मिशन वाज लॉन्च्ड इन 2009. इट इज अ लैंडमार्क इनिशिएटिव ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विद द ऑब्जेक्टिव ऑफ सीमलेसली प्रोवाइडिंग क्वालिटी एजुकेशनल कंटेंट टू ऑल द एलिजिबल एंड विलिंग लर्नर्स इन इंडिया. इसके बाद हम आगे चलते हैं. ये की ICT initiatives है MHRD के, शोध सिद्धु, शोध शुद्धि, देन विद्वान, वर्चुअल लैब्स, स्पोकन ट्यूटोरियल, फोसी, ई यंत्र, ई शोध सिंधु, शोध गंगा, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी, ई PG पाठशाला, स्वयं प्रभा एंड स्वयं. इसमें से हम स्वयं और स्वयं प्रभा ई PG पाठशाला इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे. इसमें जो वीडियो ई कंटेंट थे ICT इनिशिएटिव्स के, ऑडियो वीडियो के, दे आर स्वयं प्रभा एंड स्वयं. देन एक्सेलरेटेड हैंड्स ऑन लर्निंग के लिए वर्चुअल लैब्स, स्पोकन ट्यूटोरियल, FOSSEE और ई यंत्र, ये इनिशिएटिव्स हैं. डिजिटल कंटेंट्स के लिए ई शोध सिंधु, शोध गंगा, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी और EPG पाठशाला है. एंड देन ई गवर्नेंस के लिए समर्थ नाम का एक इनिशिएटिव है. एंड देन ट्रैक योर प्रोग्रेस के लिए शोध शुद्धि और विद्वान, ये दोनों ICT इनिशिएटिव्स है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के. नाउ विल सी व्हाट इज मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स. MOOC क्या होता है इसके बारे में अब हम देखेंगे. MOOC का फुल फॉर्म होता है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज. The term Massive Open Online Courses was coined by Dave Cormier and Brian Alexander. और इसका मतलब है कि इसमें आपके participants जो है वो और आपका जो reading material है, course material है, ये पूरा dispersed रहता है, distributed and course materials dispersed across the web. पूरे world में आपका ये बिखरा हुआ रहता है, फैला हुआ रहता है, spread हुआ रहता है. सो लर्नर्स भी आपके पूरे वर्ल्ड के रहते हैं और आपका रीडिंग मटेरियल भी सब जगह पहुंचा रहता है. अब हम एक एक लेटर का मतलब समझेंगे. व्हाट इज दिस मैसिव ओपन ऑनलाइन. मैसिव इज एनरोलमेंट नंबर इज मैसिव. अभी जिसकर सर ने भी कहा कि इसमें एनरोलमेंट नंबर जो है इसकी कोई लिमिट नहीं रहती है. आपकी क्लास में 100 लोग हो सकते हैं, 150 हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं. इस मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स में 1000, 10,000, 1,00,000, इससे आगे भी नंबर जा सकते हैं. ओपन इज, देर इज नो मैंडेटरी क्वालिफिकेशन. एनीबडी कैन ज्वाइन दिस कोर्स. इट इज ओपन टू ऑल. ऑनलाइन का मतलब यू नीड इंटरनेट कनेक्टिविटी फॉर अटेंडिंग दिस कोर्सेज. एंड कोर्सेज आर स्ट्रक्चर्ड. स्ट्रक्चर्ड इज करिकुलम बेस्ड होते हैं, फॉर्मल लर्निंग के कोर्सेज रहते हैं. एंड दे आर एम्ड एट अनलिमिटेड पार्टिसिपेशन एंड ओपन एक्सेस वाया द वेब. देन इसकी बेसिक फिलोसॉफी जो है उसकी है 3 A's. एनी टाइम, एनी वन, एनी वेयर कैन अटेंड दिस कोर्सेज. कोई ज़रूरत नहीं है कि बच्चे क्लास में आए, स्टूडेंट्स स्कूल कॉलेजेस में आए, स्कूल्स में आए. वह जहाँ जाना चाहते हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, जहाँ जहाँ उनको इंटरनेट की कनेक्टिविटी मिलती है वहाँ पर वो उसको पढ़ सकते हैं, अटेंड कर सकते हैं. Then MOOCs are being launched by many reputed institutions like MIT, Harvard, Georgia Tech and Stanford.
और हर मूक की एक स्टार्ट डेट होती है और एक फिनिश डेट होती है. स्टार्टिंग की एक डेट रहेगी और एक फिनिशिंग की डेट रहेगी. एंड इट कंटेन्स कंटेंट, कोलैबोरेशन एंड असेसमेंट. ये हम थोड़ा बाद में देखेंगे. देन दिस कोर्सेस आर क्लासिफाइड अकॉर्डिंग टू द फीस, द स्केड्यूल एंड द इंस्ट्रक्टर्स. अकॉर्डिंग टू फीस दे आर क्लासिफाइड एज पेड और फ्री. देन अकॉर्डिंग टू द पेस दे आर क्लासिफाइड एज स्केड्यूल ड्रिवन और सेल्फ पेस्ड. स्केड्यूल ड्रिवन का मतलब जैसे 1st of July को स्टार्ट हुआ और 31st October को खत्म हो गया. ओके, उतने ही समय में लर्नर्स को वो फिनिश करना होता है. बट सेल्फ पेस्ड इज यदि 15 घंटे का कोर्स है तो वो 20 घंटे में कर सकता है, 15 हफ्ते में कर सकता है, 15 दिन में कर सकता है. इट इज अप टू द लर्नर एट वॉट स्पीड ही और शी वॉन्ट्स टू कम्प्लीट द कोर्स. वो उनके पेस से चलता है. सो दैट इज नोन एज स्केड्यूल्ड सेल्फ पेस्ड कोर्सेस. एंड इंस्ट्रक्टर्स, अकॉर्डिंग टू इंस्ट्रक्टर्स दे आर क्लासिफाइड एज यूनिवर्सिटी कोर्सेस और कोर्सेस फ्रॉम प्राइवेट फर्म्स. कोर्सेज यूनिवर्सिटी के भी हो सकते हैं या प्राइवेट फर्म्स के भी हो सकते हैं. यदि हम और आप चाहें कि हमारा कोर्स ऑनलाइन शुरू हो जाए तो हमारे कोर्स को ऑथेंटिसिटी क्या रहेगी, कौन लोग ये कोर्स को अटेंड करेगा. इसके लिए ज्यादा अच्छा रहे कि जो ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूशंस हैं उनके तरफ से ये कोर्सेस आने चाहिए. इसके बाद हम देखेंगे मूक का जो प्लेटफॉर्म इंडिया में है दैट इज नोन एज स्वयं. नाउ देर आर मैसिव कोर्सेज अक्रॉस ऑल सब्जेक्ट डोमेन. सारे सब्जेक्ट डोमेन में इसके कोर्सेज है. कोई लिमिटेड नहीं है कि सिर्फ इंजीनियरिंग के. इनफैक्ट स्टार्टिंग इंजीनियरिंग से हुई थी और फिर धीरे धीरे उसको सारे सब्जेक्ट्स में स्प्रेड किया गया. एंड इट वॉज NPTEL विच हैज स्टार्टेड. वहाँ पे इंजीनियरिंग के कोर्सेज आए. जब वो सक्सेसफुली लॉन्च हो गया, सब चीजें सेट हो गई, उसके बाद इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्वयं के प्लेटफॉर्म के थ्रू सारे सब्जेक्ट्स के लिए लॉन्च किया. देन द कोर्सेज आर फ्रॉम स्कूल टू यूनिवर्सिटी. ऐसा नहीं है कि सिर्फ PG के लिए है या UG के लिए है, बट द कोर्सेज आर राइट फ्रॉम स्कूल टू यूनिवर्सिटी. एंड देन कोर्सेज आर फॉर सर्टिफिकेट एज वेल एज क्रेडिट कोर्सेज. ये हम आगे देखेंगे क्रेडिट का मतलब क्या होता है और कैसे बनाए जाते हैं. और सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट इज आपने कोर्स अटेंड किया, एग्जाम दी और आपको सर्टिफिकेट मिल गया. बट क्रेडिट का मतलब रहता है यदि PG के स्टूडेंट्स हैं, UG के स्टूडेंट्स हैं, CBCS सिलेबस वाले लोग हैं तो उनके मार्कशीट में भी इसके क्रेडिट्स ट्रांसफर किए जा सकते हैं. देन ये मैं थोड़ा सा और डिटेल में बताऊंगी. देन फुल फॉर्म ऑफ दिस स्वयं इज स्टडी वेब्स ऑफ एक्टिव लर्निंग फॉर यंग एंड एस्पायरिंग माइंड्स. सो दिस इज द फुल फॉर्म ऑफ स्वयं, स्टडी वेब्स ऑफ एक्टिव लर्निंग फॉर यंग एंड एस्पायरिंग माइंड्स. अब हम देखते हैं कि आज के जो बच्चे हैं, आज हमारे पास जो जनरेशन है जिनको हम टीच कर रहे हैं वो तो वहीं के नेटिव्स है. यानी इनको इंटरनेट और इनको कंप्यूटर्स इतना अच्छा मालूम रहता है कि बहुत बार हम जो टीचर्स हैं, पेरेंट्स हैं, हम खुद बच्चों को पूछते हैं कि भाई देखो यहाँ अटक गए, क्या करना है, आगे कैसे जाना है. सो ये स्टूडेंट्स के लिए, ये स्पेशली जो पोर्टल बनाया गया है शिक्षित भारत उन्नत भारत का, दिस इज स्पेशली मेंट फॉर दिस यंग एंड एस्पायरिंग माइंड्स. ऐसे बच्चे जिनको ये सारी चीजें मालूम है और एक सिंगल क्लिक में वो कहाँ से कहाँ पहुंच जाते हैं. सो नेक्स्ट विल सी, यू मस्ट हैव सीन दीज पोस्टर्स इन योर कॉलेजेस. आपके कॉलेजेस में, इंस्टीट्यूशंस में आपने ये देखे होंगे, स्वयं पढ़ें आगे बढ़े. ये पोस्टर्स हैं जो MHRD UGC की तरफ से सारे इंस्टीट्यूशंस को भेजा गया था जहाँ जहाँ पे स्वयं के मेंटर्स हैं, कि आप ये पोस्टर्स ऐसे जगह पे लगाइए जहाँ पे सबसे ज्यादा बच्चे आगे पीछे या वहाँ रहते हैं, लाइब्रेरी या आप समझिए कैंटीन या जो भी प्लेसेस में कॉलेज के स्टूडेंट्स जहाँ ज्यादा रहते हैं. देन इसके बाद ये होम पेज है स्वयं का, ये मैं आपको प्रेजेंटेशन होने के बाद में बताने वाली हूँ. फिर हम देखते हैं स्वयं क्या है. थोड़े से स्वयं की हम पहले जानकारी लेंगे. स्वयं, इट इज एन इंडिजिनस प्लेटफॉर्म ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया विच होस्ट्स मूक्स टू एनेबल स्टूडेंट्स टू वर्चुअली अटेंड द कोर्सेज टॉट बाय द बेस्ट फैकल्टी. आपको ये कोर्सेज कौन से कोर्सेज ले हैं, ये कोर्सेज वर्चुअली अटेंड कर रहे हैं. जैसे आज हमारी
हमारा जो वेबिनार चल रहा है कैसे चल रहा है, वर्चुअल मोड पे चल रहा है। मैं कहीं और बैठी हूँ, पार्टिसिपेंट्स कहीं और है, ऑर्गेनाइजर्स कहीं और है, और ये कोर्स चल रहा है, ये लेक्चर चल रहा है। देन स्टूडेंट्स कैन एक्सेस हाई क्वालिटी रीडिंग रिसोर्सेज। मैं यहाँ पे बताना चाहूंगी कि जो इंजीनियरिंग के कोर्सेज हैं वो सारे कोर्सेज जो है वो सिर्फ IITs के ही बने हुए हैं, बट जनरल के जो कोर्सेज है वो अब धीरे धीरे सारे यूनिवर्सिटीज के टीचर्स बना रहे हैं। सो स्पेशली फॉर इंजीनियरिंग आपको हाई क्वालिटी रीडिंग रिसोर्सेज मिलेंगे। इट इज नॉट ओनली रीडिंग द लेक्चर नोट्स एंड वॉचिंग वीडियोज, बट स्टूडेंट्स कैन पार्टिसिपेट इन डिस्कशन फोरम्स ऑल्सो। सो डिस्कशन फोरम इज लाइक हम क्लास में क्या करते हैं, यदि कोई क्वेश्चन हमको पूछना है या हम जानना चाहते हैं कि स्टूडेंट्स को कितना समझ में आया, वी जस्ट थ्रो क्वेश्चंस कि भाई आप इसका आंसर बताइए। सो उसके ऊपर डिस्कशन होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि स्टूडेंट में से ही कोई स्टूडेंट आता है और बोलता है आई कैन आंसर दिस क्वेश्चन। तो एक क्वेश्चन यदि स्टूडेंट ने पूछा और उसका आंसर दूसरा स्टूडेंट देता है, इसका मतलब पीयर ग्रुप में से ही कोई स्टूडेंट आंसर देने को तैयार रहता है, और ऐसे समय में चालू होता है एक डिस्कशन फोरम। आप एक क्वेश्चन लॉन्च कर दीजिए, एक क्वेश्चन थ्रो कर दीजिए और उसके ऊपर डिस्कशन कीजिए। सो ऐसे डिस्कशंस ऑनलाइन भी होते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स कैन अपीयर फॉर टेस्ट ऑल्सो एंड दे कैन अर्न एकेडमिक ग्रेड्स ऑल्सो। ये इसके चार मेन फायदे हैं। एंड देन इट इज एम्ड एट बेनिफिटिंग लाइफ लॉन्ग लर्नर्स स्टूडेंट्स टीचर्स रिसर्चर्स टू यूज मल्टीमीडिया। यस, ये जो कोर्सेज है दो दे आर स्ट्रक्चर्ड एंड फॉर्मल लर्निंग करिकुलम बेस्ड होते हैं, बट एनी वन एनी बडी कैन ऑप्ट दिस कोर्स। कोई भी कहीं से भी ये कोर्सेज को ऑप्ट कर सकता है। एंड एज आई सेड लाइफ लॉन्ग लर्नर, न उम्र की सीमा न जन्म का बंधन, जो भी चाहे ये कोर्स को कर सकता है इवन आफ्टर रिटायरमेंट। ऐसा नहीं कि कैसा कंसेप्ट था कि पहले इट वॉज लर्न अर्न एंड रिटायर, बट नाउ द कंसेप्ट हैज चेंज। इट इज लर्न अर्न रीलर्न रीअर्न एंड नेवर रिटायर। और ये कंसेप्ट में बच्चे जो हम जो है ये बहुत लंबे समय तक, और इसका एक बहुत अच्छा डेटा NPTEL के पास में है, जिन्होंने एक मीटिंग में मैंने सुना था कि इवन आफ्टर रिटायरमेंट बहुत सारे लोग ऐसे हैं 8-8, 10-10 कोर्सेस कर रहे हैं, और वो कोर्सेस को करते हुए वो नेक्स्ट जनरेशन को पढ़ा भी रहे हैं। एंड द बेस्ट पार्ट ऑफ दिस स्वयं कोर्सेस इज देर इज यूज ऑफ मल्टीमीडिया। वाई डू वी लाइक मैसेजेस इन आर व्हाट्सएप, हमको क्यों अच्छे लगते हैं? बिकॉज मल्टी मीडिया इज बींग यूज, अच्छे वीडियोज रहते हैं, कुछ अच्छी चीजें रहते हैं और हमको मजा आता है वो देखने में। छोटे रहते हैं, 2-2, 3-3 मिनट के रहते हैं, हमें मजा आता है। सो ऐसा ही कंसेप्ट लेते हुए स्वयं के कोर्सेज में क्या चीजें हैं वो हम आगे देखेंगे। एंड अनदर थिंग इज इट इज नॉट ओनली फॉर अक्वायरिंग नॉलेज बट इट इज ऑल्सो फॉर अक्वायरिंग स्किल्स। सिर्फ हम नॉलेज एक्वायर नहीं करते हैं स्वयं के कोर्सेज से, ऑनलाइन कोर्सेज से, बट वी कैन अक्वायर स्किल्स ऑल्सो। सो देर आर वेरियस कोर्सेज ऑन स्किल्स ऑल्सो। आप बहुत सारे स्वयं में कोर्सेज देखेंगे, आपको भरतनाट्यम के कोर्सेज दिखेंगे, कथक के दिखेंगे, अलग अलग चीजों के, जहाँ स्किल डेवलपमेंट आप कर सकते हैं। देन एक सबसे पहले तो स्वयं वॉज लॉन्च ऑन 9 जुलाई 2017 बाई ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। उसके बाद में एक गाइडलाइन आई थी जो 19 जुलाई 2016 की थी, और अब 25 मार्च 2021 को एक रिवाइज्ड गाइडलाइन आई है, स्वयं की गाइडलाइन नहीं है। वो गाइडलाइन अभी मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है इसमें से कुछ लोग हैं जिन्होंने मेरा फर्स्ट लेक्चर अटेंड किया हुआ था, बट इसमें अपडेट किया हुआ है, और 25 मार्च 2021 का जो रेगुलेशन आया है उसको मैंने इसमें भी प्रेजेंटेशन में डाला है। So let me tell you about this presentation in brief. कुछ terms है जो मैं बार बार use करूंगी, और उसमें एक term है course. So whenever I use the word course, course का मतलब रहेगा a paper which is taught for at least one semester as a part of a subject. Then I'll be using term host institution. Host institution का मतलब the higher education institution duly recognized
or approved by the regulating authority to which the course coordinator offering the course belongs to. समझिए, for example, एक मेरा कोर्स स्वयं के थ्रू लॉन्च हुआ है. Since I have made this course, my institution, Rashtrasanta Tukdoji Maharaj Nagpur University, will be known as host institution. Then parent institution. Parent institution is the higher education institution where the student is enrolled. आप समझिए, यदि मेरा कोर्स, यदि संत गाड़गे बाबा अमरावती यूनिवर्सिटी के कोई स्टूडेंट्स ऑप्ट कर रहे हैं, so that university will be known as parent institution. Then course coordinator, since the course has been made by me, I will be known as course coordinator. So ये जो कोर्स कोऑर्डिनेटर रहते हैं, ये आइडेंटिफाई किए जाते हैं उधर से जो नेशनल मुक कोऑर्डिनेटर है, और उनको डेवलप और डिलीवर स्वयं कोर्स करने की जिम्मेदारी दी जाती है बाय नेशनल कोऑर्डिनेटर. फिर क्रेडिट, क्रेडिट का मतलब ये मैंने शुरू में भी कहा कि या तो स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट मिल सकते हैं या क्रेडिट ट्रांसफर हो सकता है. तो क्रेडिट का मतलब क्या होता है? अ यूनिट अवार्ड गेन्ड एज अ लर्निंग आउटकम बाय अ स्टूडेंट बाय स्टडी एफर्ट्स रिक्वायर्ड टू अक्वायर द स्पेसिफिक लेवल ऑफ लर्निंग इन रिस्पेक्ट ऑफ दैट यूनिट. अब एक क्रेडिट का मतलब होता है 13 to 15 आवर्स ऑफ क्लासरूम टीचिंग. इसमें डिस्कशन से लेके रिविजन से लेके सब चीजें आएगी. सो 13 to 15 आवर्स ऑफ क्लासरूम टीचिंग इज इक्वल टू 1 क्रेडिट. ठीक है. अब ऐसा क्रेडिट कोर्सेज जो है वो स्वयं के थ्रू चलते हैं. अ कोर्स विच फॉलोज एन एकेडमिक करिकुलम एंड फॉर विच क्रेडिट ट्रांसफर इज परमिसिबल अंडर दिस रेगुलेशंस. सो क्रेडिट कोर्सेज किस में परमिसिबल है? ये है CBCS, जो भी जैसे नागपुर यूनिवर्सिटी में पीजी के जो कोर्सेज है वो CBCS के हैं, उसमें क्रेडिट ट्रांसफर पॉसिबल है. बट अंडर ग्रेजुएट में अभी हमारे पास में CBCS के कोर्सेज नहीं है. सो उसमें ये क्रेडिट ट्रांसफर पॉसिबल नहीं है. बट पॉसिबल नहीं भी होने से कोई बात नहीं, यूजी के बच्चे, अंडर ग्रेजुएट के बच्चे ये कोर्सेज को कर सकते हैं एंड दे कैन अर्न सर्टिफिकेट्स, वो सर्टिफिकेट उसका ले सकते हैं. देन नॉन क्रेडिट भी कोर्सेज बहुत सारे हैं, जिसमें अवेयरनेस प्रोग्राम, कंटिन्यूइंग एजुकेशन प्रोग्राम और ट्रेनिंग ऑफ स्पेसिफिक स्किल्स दैट एज इंडिपेंडेंट कोर्सेज आ सकते हैं, आते हैं इसमें. प्लीज म्यूट योर सेल्फ, कहीं पे किसी का अनम्यूट हो गया है. देन अब सबसे इम्पोर्टेंट है, जब भी हम ई लर्निंग की बात करते हैं, ऑनलाइन लर्निंग की बात करते हैं, तो वी नीड टू नो व्हाट आर डिफरेंट कंपोनेंट्स ऑफ ई लर्निंग सिस्टम. इसको 4 क्वाड्रेंट अप्रोच कहा जाता है, इट इज नोन एज 4 क्वाड्रेंट अप्रोच. और 4 क्वाड्रेंट अप्रोच में सबसे पहला जो अप्रोच है वो है फर्स्ट क्वाड्रेंट, एंड दिस इज नोन एज ई ट्यूटोरियल. ई ट्यूटोरियल और तायवाड़े जी, मिस्टर दिनकर तायवाड़े, प्लीज म्यूट योर सेल्फ. मिस्टर दिनकर तायवाड़े, प्लीज म्यूट योर सेल्फ. सो फर्स्ट जो क्वाड्रेंट है वो है ई ट्यूटोरियल. ई ट्यूटोरियल इंक्लूड्स वीडियो एंड ऑडियो कंटेंट इन एन ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म, एनिमेशन, सिमुलेशंस, वर्चुअल लैब्स. ये ई ट्यूटोरियल में आता है. आपको जो भी चीज पढ़ानी है उसका आपको वीडियो या ऑडियो कंटेंट देना होता है एकदम ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में, और एनिमेशंस देने हैं, सिमुलेशंस देने हैं, वर्चुअल लैब्स देने हैं, एंड दिस कम्स अंडर क्वाड्रेंट 1. देन द क्वाड्रेंट 2 इज ई कंटेंट. ई कंटेंट का मतलब जिसका आपने वीडियो लेक्चर बनाया, ऑडियो कंटेंट बनाया, उसके लेक्चर के नोट्स इज नोन एज ई कंटेंट. सो इट विल बी इन द फॉर्म ऑफ ई बुक्स और ग्लॉसरी और केस स्टडी और FAQs और ट्रांसक्रिप्शंस ऑफ वीडियो लेक्चर्स एंड एनी अदर स्टडी मटेरियल. इससे रिलेटेड जो भी आप स्टडी मटेरियल देंगे दैट इज नोन एज ई कंटेंट. अब स्वयं में जो ई कंटेंट है उसके अपने लिमिटेशंस हैं. जो भी इसके हम वीडियो बनाते हैं उसके 3000 वर्ड्स का ई कंटेंट होना चाहिए, एंड देन इट शुड बी प्लेगरिज्म फ्री. इसको प्लेगरिज्म चेक करके ही सबमिट किया जाता है. देन क्वाड्रेंट 3 इज डिस्कशन फोरम. डिस्कशन फोरम इज जहाँ पे स्टूडेंट्स अपने डाउट्स, ओपिनियंस, कमेंट्स कोर्स कोऑर्डिनेटर और किसी और पीयर ग्रुप मेंबर से पूछते हैं.
मैंने अपने खुद के कोर्स में देखा है डिस्कशन फोरम में कि कैसे एक स्टूडेंट ने कुछ पूछा तो एक दूसरा स्टूडेंट उसको आंसर देके सेटिस्फाई कर देता है कि इसका आंसर ये है. आई विल बी शोइंग यू आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दिस प्रेजेंटेशन. देन लास्ट क्वाड्रेंट इज नोन एज सेल्फ असेसमेंट. जो भी आपने वीडियो में पढ़ाया, जो भी आपने लेक्चर के नोट्स दिए, उसके रिलेटेड यू नीड टू गिव सम सेल्फ असेसमेंट क्वेश्चंस, लाइक एमसीक्यूज है, प्रॉब्लम्स है, क्विजेस है, असाइनमेंट्स है, सॉल्यूशंस है, ये आपको देना होता है. सो दैट यू विल कम टू नो वेदर द स्टूडेंट हैज लर्न्ड दैट पोर्शन और नॉट. उसने उसको पढ़ लिया, उसको समझ लिया, whether student has understood it or not, इसके लिए हमें assessment देना होता है. I think हम सब जानते हैं कि there is a difference between assessment and evaluation. Assessment is student खुद को evaluate करता है कि उसको वो चीज समझी या नहीं, और evaluation is when teacher evaluate students कि student को समझा या नहीं, that is known as evaluation. So assessment में यहाँ student अपने आप को evaluate करता है कि उसको ये particular concept समझा या नहीं समझा. Then next is national MOOC coordinators. मैंने अभी आपसे कहा था कि ये national MOOC coordinators, national coordinators approve करते हैं courses को. So who are they? So national MOOC coordinators or NMC, they are national level agency or institution designated as such by the central government for the purpose of coordinating the production of online courses and for overseeing their quality and delivery in a designated discipline or level of learning. So, यदि आपको कोई course बनाना है आपका खुद का और you want to launch it through SWAYAM, so you need to approach to this national MOOC coordinators. ये national MOOC coordinators है जो coordinate करते हैं ऑनलाइन कोर्सेस कैसे प्रोड्यूस किए जाएंगे और वो उसकी क्वालिटी को और डिलीवरी को पूरा मेंटेन करते हैं. सो ये 9 नेशनल MOOC कोऑर्डिनेटर्स हैं, इनको हम थोड़ा और डिटेल में देखेंगे. ये है AICTE, ऑल इंडिया काउंसिल फॉर टेक्निकल एजुकेशन, एंड इनकी जिम्मेदारी है सारे सेल्फ पेस्ड एंड इंटरनेशनल कोर्सेज ऑनलाइन कोर्सेस को देखना. Then CEC, that is Consortium for Educational Communication for Undergraduate Education. IGNU, that is Indira Gandhi National Open University. ये सारे out of school students के लिए courses बनाते हैं. IIM Bangalore, Institute of Indian Institute of Management Bangalore, Management Studies के courses बनाते हैं. NCERT, National Council of Educational Research and Training, ये school education के लिए courses बनाते हैं. NIOS, National Institute of Open Schooling for School Education के लिए बनाते हैं. ये देहरादून में इंस्टीट्यूट है जो आउट ऑफ स्कूल एजुकेशन, जो बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं उनके लिए ये कोर्सेज बनाते हैं. एंड देन नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्निकल टीचर ट्रेनिंग एंड रिसर्च, ये मद्रास में चेन्नई में है, जो एजुकेशन से रिलेटेड BEd, MEd और एजुकेशन से रिलेटेड कोर्सेज बनाते हैं. एंड देन NPTEL, नेशनल प्रोग्राम ऑन टेक्नोलॉजी एनहांस्ड लर्निंग फॉर इंजीनियरिंग, ये कोर्सेज सारे टेक्निकल के कोर्सेज बनाते हैं. एंड UGC जो है वो नॉन टेक्निकल पोस्ट ग्रेजुएशन एजुकेशन के कोर्सेज बनाते हैं. अब UGC और CEC, UGC पहले PG के कोर्सेज बनाते थे, CEC पहले UG के कोर्सेज बनाते थे, अब CEC इज लुकिंग आफ्टर बोथ UG एंड PG कोर्सेज, ऑनलाइन कोर्सेज. इसके बाद हम देखेंगे ये स्वयं बेस्ड ऑनलाइन कोर्स के क्रेडिट कैसे चलते हैं. इसके लिए सबसे पहले नोटिफिकेशन सारे इंडियन यूनिवर्सिटीज के रजिस्ट्रार्स को हर 1st of November और 1st of June को भेजा जाता है. अभी एक नोटिफिकेशन आया है, वो मैं आपको ऑनलाइन दिखाती हूँ. और ये नोटिफिकेशन ऐसा रहता है कि इस बार कितने कोर्सेज लॉन्च हुए हैं. जनवरी टू मई 2022 के लिए करीब 2,500 न्यू कोर्सेज लॉन्च हुए हैं. नॉट ऑल आर नॉट न्यू, सम आर रीलॉन्च्ड. सो करीब 2,400 समथिंग, ये नंबर मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है, इतने कोर्सेज लॉन्च हुए हैं. ये सब कोर्सेज 1st November को और 1st June को सारे यूनिवर्सिटीज, इंडियन यूनिवर्सिटीज के रजिस्ट्रार्स को भेजे जाते हैं. और उसके बाद में
इनका जो मेन काम रहता है ये है कि चार हफ्ते के अंदर विद इन फोर वीक्स फ्रॉम द डेट ऑफ नोटिफिकेशन ऑफ द स्वयं बेस्ड ऑनलाइन क्रेडिट कोर्सेज शैल कंसिडर थ्रू देयर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी. हमारे यूनिवर्सिटी के जो भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज रहते हैं, बोर्ड ऑफ स्टडीज, एकेडमिक काउंसिल, मैनेजमेंट काउंसिल, उसके थ्रू कौन कौन से कोर्सेज कौन से फैकल्टी में लेना है ये डिसाइड करना होता है. कीपिंग इन व्यू देयर एकेडमिक रिक्वायरमेंट्स दे शैल डिसाइड अपॉन द कोर्सेज विच दे शैल परमिट फॉर क्रेडिट ट्रांसफर. ये पहले उन्हें डिसाइड करना होता है यदि क्रेडिट ट्रांसफर है तो. और फिर हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में अलाउ ओनली अप टू 40%. पहले क्या था, 20% तक की लिमिट थी, बट अब ये 25th मार्च के बाद में इन्होंने जो रेगुलेशन दिया है उसमें है 40% की लिमिट दी है. 40% की लिमिट का मतलब होता है यदि एक सेमेस्टर में 5 courses हैं, 5 papers हैं, तो इन 5 papers में से जो है स्टूडेंट कैन ऑप्ट 2 papers फ्रॉम स्वयं और 3 papers फ्रॉम द यूनिवर्सिटी. इन्हें टोटल 5 papers में से 40% अप टू 40% कोर्सेज, यानी 2 papers वो स्वयं के ले सकता है और 3 papers वो अपने यूनिवर्सिटी के ले सकता है और वो पढ़ सकता है थ्रू द ऑनलाइन क्रेडिट कोर्स. अब ये 40 से कम भी ले सकते हैं बट 40 से ज्यादा नहीं जा सकते. सो ये 40% की जो लिमिट है, ये 40% की लिमिट ये बताती है कि इफ देयर आर 5 papers एट द मोस्ट 2 papers कैन बी ऑप्टेड फ्रॉम स्वयं पोर्टल और बचे हुए 3 courses वो यूनिवर्सिटी के कर सकता है. इसके बाद क्रेडिट ट्रांसफर, द एकेडमिक काउंसिल में अलाउ द डीन, एकेडमिक्स और चेयरमैन, बोर्ड ऑफ स्टडीज टू अप्रूव द ऑनलाइन क्रेडिट कोर्सेज ऑफ स्वयं प्लेटफॉर्म फॉर क्रेडिट ट्रांसफर ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट. इसके बाद ये सारे यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस की जिम्मेदारी रहेगी कि उन स्टूडेंट्स को फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स लाइक कंप्यूटर फैसिलिटीज, लाइब्रेरी, जो भी उनको लगता है, दे शुड बी मेड अवेलेबल फॉर फ्री एंड इन एडिक्वेट मेजर. ये कहा गया है, ये रेगुलेशन में बोला गया है, जो भी बच्चे स्वयं के कोर्स ऑप्ट कर रहे हैं और यदि उन्हें कंप्यूटर फैसिलिटी या कोई भी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत पड़ती है तो द कॉलेज द पेरेंट इंस्टीट्यूशन शैल एंश्योर दैट दीज आर फ्रीली अवेलेबल टू देम इन एडिक्वेट मेजर्स. फिर इसके बाद हर इंस्टीट्यूशन को एक फैसिलिटेटर को डेजिग्नेट करना होता है. द पेरेंट इंस्टीट्यूशन शैल डेजिग्नेट अ फैकल्टी मेंबर एज अ फैसिलिटेटर टू गाइड द स्टूडेंट्स. क्या होता है कि हमारे जैसे कोर्सेज हैं, उन कोर्सेज के लिए आज हमने पढ़ाया, यदि सेमेस्टर है तो अभी पढ़ लिए बच्चों ने, बट वो बुक कब खोलेंगे, जब उनकी एग्जाम रहेंगी उसके 2 दिन पहले, 1 हफ्ते पहले, कभी कभी रात को खोलते हैं किताब और फिर सुबह एग्जाम देने जाते हैं. बट स्वयं में ऐसा नहीं है. स्वयं में क्या है कि 15 वीक का कोर्स है या 8 वीक का कोर्स है या जो भी वीक का कोर्स है, हर वीक में एक स्टूडेंट असेसमेंट होता है. हर वीक में एक स्टूडेंट असेसमेंट दिया जाता है और उस वीक में जितना पढ़ाया हुआ है, व्हाटएवर हैज बीन टॉट इन दैट पर्टिकुलर वीक इज असेस्ड इन दैट वीक इटसेल्फ. उसी हफ्ते उसका असेसमेंट होता है कि आपको ये समझ में आया या नहीं समझ में आया, और उस असेसमेंट के मार्क्स इंटरनल असेसमेंट करके जोड़े जाते हैं. सो इट इज नोन एज कंटिन्यूस असेसमेंट. कंटिन्यूस असेसमेंट के अंदर हर वीक में स्टूडेंट का असेसमेंट रहता है. यदि स्टूडेंट ने वो मिस कर दिया तो उसके इंटरनल मार्क्स जो है वो चले जाते हैं और मिनिमम 40% पासिंग रहती है इंटरनल और एक्सटर्नल. एक्सटर्नल इज टर्म एंड एग्जामिनेशन. यदि 40% मार्क वो इंटरनल में नहीं कमाता है तो उसको एंड में सर्टिफिकेट इशू नहीं होता है. सो ये बताने के लिए देयर द प्रेजेंस ऑफ दिस फैसिलिटेटर इज वेरी इंपॉर्टेंट. एक कोई फैसिलिटेटर या एक फैकल्टी मेंबर कॉलेज में होना चाहिए जो इन बच्चों को बताएगा कि देखो ये वीक के कंटेंट्स आ गए हैं, आप इसको पढ़ लो, आप इसको वॉच कर लो वीडियोस को, इसके कंटेंट्स आप अच्छे से रीड आउट कर लीजिए, एंड देन यू सबमिट द स्टूडेंट असेसमेंट ऑल्सो. जो भी असेसमेंट है उसको आप सबमिट कर दीजिए. तो ये असेसमेंट सबमिट करने के लिए वी नीड अ फैकल्टी और अ फैसिलिटेटर टू गाइड दिस स्टूडेंट्स. मैंने अपने कोर्स में ऐसा देखा, पिछले बार भी ऐसा हुआ, उसके पिछले बार ऐसा हुआ,
कि कोरोना के वजह से बच्चे स्कूल कॉलेज नहीं आते थे और स्टूडेंट्स ने इंटरनल असेसमेंट भरा ही नहीं। टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए उन्होंने रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किया। अभी तो रजिस्ट्रेशन में बंदिश नहीं है, बट आगे ऐसा हो सकता है कि जिन्होंने इंटरनल असेसमेंट सबमिट नहीं किया है उन्हें रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने ही नहीं दिया जाता है। सो एक बार यदि वो रजिस्टर भी हो गए, रजिस्ट्रेशन फीस भी उन्होंने भर दी, एक्चुअली कोर्स को रजिस्टर करना फ्री है बट एग्जामिनेशन के लिए 1000 रुपीज इज अ फीस। इनिशियली इन्होंने क्या किया था कि स्टूडेंट्स जो स्टूडेंट्स एनरोल करते थे, रजिस्टर करते थे एग्जाम के लिए और वो 40% के अबव अर्न करते थे, उनको ये पूरी 1000 फीस जो है रुपीज वो रीएम्बर्स हो जाती थी, उनके अकाउंट में वापस चली जाती थी। बट रीएम्बर्समेंट अब बंद हो चुका है, 1000 रुपीज फीस इनको एग्जाम के लिए पे करनी होती है और पे करने के बाद में यदि ये इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों एग्जाम में 40% के अबव मार्क्स स्कोर्स करते हैं देन दे आर गिवन सर्टिफिकेट, और यदि क्रेडिट ट्रांसफर है तो क्रेडिट उनके मार्कशीट में ट्रांसफर किए जाते हैं। सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हाई फैसिलिटेटर इज इंपॉर्टेंट और व्हाई गाइड इज इंपॉर्टेंट। देन इवैल्यूएशन कैसा होता है और सर्टिफिकेशन कैसा होता है। इवैल्यूएशन के लिए द होस्ट इंस्टीट्यूशन एंड द कोर्स कोऑर्डिनेटर शैल बी रिस्पॉन्सिबल, वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। क्वेश्चन पेपर कैसा रहेगा वो कोर्स कोऑर्डिनेटर डिसाइड करता है। और अभी मैंने आपको बताया 30-70 मार्क्स, 30% इंटरनल 70% टर्म एंड एग्जामिनेशन होती है, और जो थर्ड 30% रहती है उसमें डिस्कशन फोरम, क्विजेस, असाइनमेंट, सेशनल एग्जाम ये सब होता है और इंटरनल असेसमेंट। हाँ, और टर्म एंड एग्जामिनेशन यूजुअली जो है ये ऑनलाइन होती है, ऑनलाइन मोड या तो पेन एंड पेपर मोड पे भी होती है। नागपुर यूनिवर्सिटी में भी हमने स्वयं के पेन एंड पेपर मोड के भी एग्जाम कंडक्ट किए हुए हैं। और ये एग्जाम कैसी लेनी है ये कोर्स कोऑर्डिनेटर को शुरू में ही सोचना पड़ता है, उनको ऑनलाइन लेना है या ऑफलाइन लेना है, और इसके हिसाब से ये पूरा जो काम है एग्जामिनेशन का ये NTA को सौंपा जाता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को दिया जाता है। आपने इनका सुना होगा, जो सारे एग्जाम्स जितनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स रहती है वो सारी एग्जाम्स NTA कंडक्ट करता है। सो NTA इज गिवन रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर कंडक्शन ऑफ दिस प्रोग्राम्स ऑफ दिस एग्जाम्स। और फिर उसके बाद इनकी एग्जाम होती है, प्रॉक्टर्ड एग्जामिनेशन होती है। बाकायदा अभी एक रजिस्ट्रेशन ओपन होने वाला है एग्जाम का, वो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे बच्चे अपने आप को रजिस्टर करते हैं। रजिस्टर करने के बाद उनकी हॉल टिकट इशू होती है और पूरे इंडिया में उसके सेंटर्स रहते हैं, जहाँ जहाँ से बच्चे ऑप्ट करते हैं सेंटर्स को, उन सेंटर्स में एग्जाम सेंटर रहता है। बाकायदा उनका पूरा स्कैन करके देखा जाता है कि यही बच्चे ने, इसका ही फोटो है या नहीं, मैच करके एंड एवरीथिंग, वेरी स्ट्रिक्ट, बहुत अच्छे तरीके से इनकी एग्जाम होती है। नागपुर में भी काफी बार इसकी एग्जाम हो चुकी है, सेंटर्स दिए जा चुके हैं और अपना TIS के सेंटर्स यूजुअली जहाँ तक ज्यादातर रहते हैं। और एक ऐसी पब्लिक नोटिस निकलती है हर जैसे ही इन्होंने एग्जाम किया, इनका यदि सेशन रहा जुलाई टू अक्टूबर तो इनकी एग्जाम हमेशा नवंबर के सेकेंड वीक में सैटरडे संडे को होती है, और यदि फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के लिए, सॉरी फर्स्ट नहीं, हाँ फर्स्ट और थर्ड के लिए रहेगा तो ये रहता है नवंबर में, और यदि सेकेंड और फोर्थ सेमेस्टर के लिए है तो ये एग्जाम रहती है सेकेंड वीक ऑफ मे, सैटरडे संडे। और एक ये पब्लिक नोटिस निकाली जाती है सारे यूनिवर्सिटीज के लिए, इंडियन यूनिवर्सिटीज के लिए, देखिए आप कॉपी टू वाइस चांसलर्स ऑफ ऑल यूनिवर्सिटीज एंड प्रिंसिपल्स ऑफ ऑल कॉलेजेस, कि आपका जो भी टाइम टेबल है एग्जाम का आपके यूनिवर्सिटी का, कॉलेज का, तो ये 2 दिन को छोड़ के आप अपने टाइम टेबल बनाएंगे। ये सर्कुलेट किया जाता है UGC की तरफ से कि ये 2 दिन को छोड़ के आप बाकी दिन कोई भी एग्जाम्स रखिए, बट ये 2 दिन स्वयं की एग्जाम चलेगी। सो यदि आप ये कोर्सेस कर रहे हैं तो आप सोचिए, आप समझिए कि UGC आपको पूरा इसमें परमिशन देती है कि ये आपको ताकीद भी देती है कि ये दिनों में एग्जाम नहीं होगी। और जैसे मुझे आता है तो मैं भी इसको यूनिवर्सिटी के
जो एग्जाम के ऑफिसर्स हैं उनको मुझे देना होता है. उसके बाद में आफ्टर कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन एंड कंप्लीशन ऑफ द इवैल्यूएशन द कोर्स कोऑर्डिनेटर थ्रू होस्ट इंस्टीट्यूशन शैल अवार्ड मार्क और ग्रेड. जैसे भी बच्चों को मार्क मिलते हैं पेपर पेन में तो क्या होता है अभी कोरोना की वजह से थोड़ा सा स्केड्यूल गड़बड़ हो गया है, अदरवाइज बराबर उन डेट्स में होती थी. अभी फिर से कोरोना की वजह से बोले तो ये जो एग्जाम हमारी अक्टूबर में होनी थी ये एग्जाम फरवरी में हो रही है. तो वैसे वो अनाउंसमेंट्स करते हैं और बराबर से बताते हैं. फिर उसके बाद सर्टिफिकेट, यस सर्टिफिकेट इज इश्यूड. इसमें सिग्नेटरी जो रहता है वो होस्ट इंस्टीट्यूशन का रहता है और अब सारे रजिस्ट्रार्स को दिया जाता है. रजिस्ट्रार या किसी किसी में कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन की साइन होती है. अब मेरे जो कोर्स में है डॉक्टर खट्टी सर की उसमें सिग्नेचर्स थी क्योंकि सर उस समय रजिस्ट्रार थे. और अब जो नेक्स्ट आने वाले हैं उसमें डॉक्टर हिरसे सर की सिग्नेचर रहेगी. फिर उसके बाद होता है इनकॉर्पोरेशन ऑफ ग्रेड्स एंड मार्कशीट्स. यस जो भी स्टूडेंट्स को मार्क्स मिलते हैं ग्रेड्स मिलते हैं वो स्टूडेंट्स की मार्कशीट में आ जाते हैं यदि ये क्रेडिट ट्रांसफर के हो तो, और यदि नहीं रहे तो स्टूडेंट्स को सर्टिफिकेट दिए जाते हैं. सो इसके बाद मैं आगे आपको बताऊंगी कि क्रेडिट मोबिलिटी के लिए यस कितने इक्विवेलेंट क्रेडिट दिए जाते हैं. इसको हम यदि थोड़ा ब्रीफ में देखेंगे तो सबसे पहली जो स्टेप है मेक अमेंडमेंट्स. यूनिवर्सिटी थ्रू देयर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी शुड मेक अमेंडमेंट्स इन देयर ऑर्डिनेंसेस रूल्स रेगुलेशंस टू इनकॉर्पोरेट प्रोविजंस फॉर ट्रांसफर ऑफ क्रेडिट्स फॉर मोक कोर्सेज एज पर यूजीसी रेगुलेशन. स्टेप टू में आता है सिलेक्ट द कोर्स. सिलेक्ट द कोर्स कौन कौन से कोर्सेज को लेना है हमें ये पहले डिसाइड किया जाता है. देन स्टेप नंबर थ्री में डेसिग्नेट अ कोर्स कोऑर्डिनेटर. अभी मैंने आपको बताया एक फैसिलिटेटर या कोर्स कोऑर्डिनेटर हमें लगता है. देन डिसमिनेट इन्फॉर्मेशन. ये हमें इन्फॉर्मेशन सारे स्टूडेंट्स को देनी होती है कि कौन कौन से कोर्सेज कौन कौन से सब्जेक्ट में क्रेडिट ट्रांसफर के लिए आ गए हैं. स्टेप नंबर फाइव इज कोर्स रजिस्ट्रेशन. स्टूडेंट्स को इंकरेज करना है कि आप रजिस्टर करो. फिर स्टेप नंबर सिक्स इज इवेल्युएशन. इवेल्युएट द स्टूडेंट्स रजिस्टर्ड फॉर मोक्स कोर्स. सेवेंथ स्टेप सेवन इज स्टूडेंट्स को मार्क्स दिए जाते हैं. एंड स्टेप नंबर एट इज सर्टिफिकेट इशू किया जाता है. देन ये स्वयं का अभी देखिए इसमें इससे भी ज्यादा फिगर्स में आगे बताती हूँ. एनरोलमेंट 1.25 प्लस करोड़ हो गए हैं. ये मैं आगे बताती हूँ. रिसेंट फिगर्स थोड़े और अलग है क्योंकि ये फिगर है आपकी ये. एक और चीज, यदि आपका लोकल चैप्टर नहीं है तो आप अपने इंस्टीट्यूशन को लोकल चैप्टर करके आप उसमें एनरोल हो सकते हैं. और उसमें लोकल चैप्टर के बाद में आपको पता चलेगा कि कौन कौन से कोर्सेज में कौन कौन से बच्चों ने एनरोल किया है. वो आपको अपने आप पता चल जाएगा एक सिंगल क्लिक में. विल बी कंपेबल टू नो. देन यस ये मैंने अभी आपको बताया. एक सबसे इम्पॉर्टेंट फिगर जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो है हमारे कंट्री में करीब 1036 फिगर मेरे को याद है इतने यूनिवर्सिटीज हैं. बट आउट ऑफ दिस नंबर ओनली 149 यूनिवर्सिटीज हैव एक्सेप्टेड क्रेडिट ट्रांसफर ऑफ स्वयं मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज. अभी तक सिर्फ 150 भी नहीं हुए. 150 यूनिवर्सिटीज ने एक्सेप्ट किया है कि हम स्टूडेंट्स को इसके थ्रू क्रेडिट ट्रांसफर करेंगे. और उसमें से 26 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, 48 स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं, 23 डीम्ड यूनिवर्सिटीज हैं एंड 52 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं. और टोटल स्टूडेंट एनरोलमेंट इन स्वयं सिंस इंसेप्शन इज 2.1 करोड़. और एनरोलमेंट इन जनवरी 2021 का 24.6 लाख. अभी देखिए जनवरी 2022 के लिए एनरोलमेंट शुरू हो गए हैं. वो मैं आपको पूरा ये प्रेजेंटेशन खत्म होने के बाद बताऊंगी. इसके बाद मैंने जैसे कहा कि मेरा अपना एक कोर्स है फंक्शनल फूड्स एंड न्यूट्रास्यूटिकल्स का और ये 5 बार लॉन्च हो चुका है. और अभी ये 6th टाइम जनवरी टू मई 2022 के लिए लॉन्च हो चुका है. और इसके मैं नंबर्स आपको बताती हूँ. ये फ्लायर्स हैं मेरे कोर्स के. हर बार में मैं इसका
अलग फ्लायर जो बनाती हूँ, ये अलग अलग फ्लायर्स हैं, ठीक है। और इसमें एनरोलमेंट फर्स्ट टाइम जब लॉन्च हुआ था तब 1762 थे, फिर 1953 हुए, फिर ये कोरोना के समय नंबर काफ़ी बढ़ा, फिर 1857 हुए, और जुलाई टू अक्टूबर 2021 में 1595 एनरोलमेंट था। और सबसे इम्पॉर्टेंट इज इट इज़ नॉट ओनली फ्रॉम इंडिया बट फ्रॉम 26 कंट्रीज में के फर्स्ट टाइम लॉन्च लोगों ने अटेंड किया था, 22 कंट्रीज सेकेंड टाइम में, थर्ड टाइम में 34 कंट्रीज के लर्नर्स ने एनरोल किया था, देन 29 एंड देन अगेन 34 कंट्रीज के स्टूडेंट्स ने, लर्नर्स ने मेरे कोर्स को ज्वाइन किया था अपार्ट फ्रॉम इंडिया। देन सबसे इम्पॉर्टेंट रहता है कि आपके कोर्स में एग्जाम के लिए कितने एनरोल हुए। इनफैक्ट जब शुरू में ये स्वयं के कोर्सेज लॉन्च हुए थे तो यदि 1000 बच्चे या 100 बच्चे यदि कोर्स ऑप्ट करते हैं, सो ओनली 3 स्टूडेंट्स यूज टू रीच अप टू सर्टिफिकेशन, यानी सिर्फ 3 लोग एग्जाम देते थे, बाकी 97% नेवर यूज टू अपियर फॉर द एग्जाम। बट अब धीरे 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 जब इसको यूनिवर्सिटी सिस्टम में लाया गया, फिर क्रेडिट ट्रांसफर के लिए लाया गया, तो अभी धीरे धीरे फिगर्स जो है वो बढ़ रहे हैं। और ऐसे कोर्सेज जिसमें 20% यदि एनरोलमेंट होता है एग्जाम का, तो दैट पेपर इज सेट टू बी द बेस्ट पेपर, कि ये पेपर दिस कोर्स इज सक्सेसफुल। एक और मैंने इसका थोड़ा एनालिसिस किया एंड आई हैव सीन दैट एज वाइज यदि मैंने डिस्ट्रीब्यूट किया लर्नर्स को, तो मैक्सिमम लर्नर्स मुझे 20 to 30 ईयर्स के दिख रहे हैं, 30 to 20 ईयर्स के भी हैं जो अंडर ग्रेजुएट के बच्चे वो भी कर रहे हैं। इनफैक्ट माई कोर्स इज स्पेशली मेंट फॉर PG स्टूडेंट्स, एंड देन टीचर्स आर ऑल्सो ऑप्टिंग फॉर दिस कोर्सेज, ज्यादा ऊपर के एज के भी लोग आपको ये कोर्सेज में दिखेंगे। देन टाइप्स ऑफ लर्नर्स, फैकल्टी है, अदर है, स्टूडेंट्स हैं, ये भी आपको दिख रहे हैं यहाँ पे। देन डिसिप्लिन वाइज ऑल्सो ये इसको मैंने देखा कि कौन से लर्नर्स हैं। सो स्पेशली माई कोर्सेज फॉर फूड एंड न्यूट्रिशन फैकल्टी ऑफ होम साइंस, बट मेजोरिटी लर्नर्स आर फ्रॉम फूड टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, लाइफ साइंसेज, फूड इंजीनियरिंग, माइक्रोबायोलॉजी एंड देन फ्रॉम होम साइंस। सो दिस इज हाउ द फ्रैक्शन ऑफ दिस लर्नर्स आर। ये लर्नर्स का एग्जामिनेशन का है, ये देखिए सर्टिफिकेट ऐसा होता है। इसमें स्वयं ऑनलाइन कोर्स अपने यूनिवर्सिटी का लोगो रहता है, स्वयं का लोगो रहता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का होता है, जो भी नेशनल मुख कोऑर्डिनेटर है उनकी नेशनल कोऑर्डिनेटर की सिग्नेचर होती है, जिस इंस्टीट्यूशन के रजिस्ट्रार है जहाँ का वो कोर्स है उनके रजिस्ट्रार की साइन होती है, जो स्टूडेंट है उसका फोटोग्राफ होता है, और फिर इंटरनल में कितना है टोटल इंटरनल में कितना मिला, एक्सटर्नल में कितना मिला और टोटल स्कोर कितना है। यदि ये 40% से कम होता है तो ये सर्टिफिकेट बनता ही नहीं, एंड इट इज नॉट गिवन एंड दे आर नॉट डिक्लेयर्ड पास। उनको बता देंगे कि इतने इतने मार्क्स आपको मिले हैं, बट ऐसा सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता है। सो दिस इज हाउ अबाउट द सर्टिफिकेशन। नाउ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस स्वयं इज इंक्लूजन ऑफ मुक्स इन PBS एंड API। देखिए APR के 8 मार्च 2019 का ये रेगुलेशन है, ये आपने सबने देखा होगा CAS के अंडर कॉलेज टीचर्स को, ये फर्स्ट लेवल का एकेडमिक लेवल 10 टू एकेडमिक लेवल 11, इसमें हम सब जानते हैं कि 4 ईयर्स का सर्विस होना है, एक ओरिएंटेशन प्रोग्राम देना है। देखिए ये जो रेगुलेशन था ये 2018 का था, और हमारा जो बाद में आया है रेगुलेशन, हमारा यूजीसी HRDC का जो आया है वो आया है 5 September 2020 का, इसलिए इसमें थोड़े 19 का तो थोड़े से चेंजेस आपको दिखेंगे। 21 डेज का ना होते हुए ये फैकल्टी इंडक्शन प्रोग्राम हो गया है और 30 डेज का रहता है। फिर एक कोई भी रिफ्रेशर या रिसर्च मेथोडोलॉजी का कोर्स करना है, या तो 2 शॉर्ट टर्म कोर्सेस करना है, या यदि एक मूक कोर्स कंप्लीट किया ई सर्टिफिकेशन, या तो डेवलप किया ई कंटेंट्स इन 4 क्वाड्रेंट मूक कोर्स ड्यूरिंग द असेसमेंट पीरियड, तो भी आपको 1-2 शॉर्ट टर्म कोर्सेज या 1 रिफ्रेशर कोर्स जो है वो वेव ऑफ हो जाता है। देन सिमिलर इज द केस इन सेकेंड प्लेसमेंट ऑल्सो, सीनियर स्केल एकेडमिक लेवल 11 टू असिस्टेंट प्रोफेसर, सीनियर सिलेक्शन ग्रेड एकेडमिक लेवल 12।
सो ये सारी चीजें उसके साथ में और कंप्लीटेड मॉक्स कोर्स इन अ रेलेवेंट सब्जेक्ट विद ई सर्टिफिकेशन और कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स डेवलपमेंट ऑफ ई कंटेंट इन फोर क्वाड्रेंट्स। यदि आपने डेवलप किया 10 मॉड्यूल बनाया किसी एक क्वाड्रेंट के लिए बनाया तो भी आपको एक रिफ्रेशर कोर्स माफ हो सकता है। असिस्टेंट प्रोफेसर टू एसोसिएट प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर के बाद में तो आपको जरूरत ही नहीं है। बट हमारी जो गाइडलाइन है मैंने आपको कहा 5th September 2019 की गाइडलाइन है, उसमें इन्होंने कहा है कि द यूजीसी हैज डिसाइडेड नॉट टू ग्रांट इक्विवेलेंस टू द कोर्स और प्रोग्राम्स अदर देन दोस यूजीसी स्पॉन्सर्ड रिफ्रेशर कोर्सेज और ओरिएंटेशन प्रोग्राम्स कंडक्टेड बाय यूजीसी एचआरडीसीज या फिर PMMMTT के अंडर यदि कोई कोर्स है तो वो ही कोर्स कंसिडर करेंगे, बाकी के कोर्स नहीं। इसका मैं आपको कारण बताती हूँ कि ज्यादातर जो कोर्सेज हैं वो स्टूडेंट CBCS में उनको क्रेडिट ट्रांसफर के लिए बनाए गए हैं। यदि हमारे टीचर यही MSc के ही कोर्सेज करते हैं तो उनको एडिशनल नॉलेज क्या मिलेगा। इसके लिए स्पेशली सारे जो ओरिएंटेशन और रिफ्रेशर कोर्सेज हैं उसके लिए ही इन्होंने कहा है कि मुख्य कोर्सेज के बारे में नहीं दिया और उनके लिए स्पेशली एक कोर्स चलाया है एंड द नेम ऑफ दैट कोर्स इज अर्पित। मैम पहली स्लाइड बताइए, इससे पहले की स्लाइड थोड़ी, ये आप देख सकते हैं गाइडलाइन फॉर ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेंटर HRDC 6 सितंबर 2019 की गाइडलाइन। यदि आपने गूगल में डाला ना तो ये गाइडलाइन निकल के आ जाएगी, पूरी PDF है, पेज नंबर 21 में आप देखिए। तो यदि हम कोई भी कोर्स स्वयं का करते हैं तो उसको इक्विवेलेंस नहीं दे रहे हैं, बट यदि अर्पित का कोई कोर्स टीचर्स करते हैं तो उनको एक रिफ्रेशर कोर्स माफ हो जाता है या दो शॉर्ट टर्म कोर्सेज माफ हो जाते हैं, क्योंकि ये 15 वीक के प्रोग्राम्स हैं, 15 वीक्स के 4 क्रेडिट के प्रोग्राम्स हैं। और ये 2018 में सब यानी पूरे इंडिया से करीब 75 एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स को नेशनल रिसोर्स सेंटर्स का दर्जा दिया गया था और पंडित मदन मोहन मालवीय नेशनल मिशन ऑन टीचर्स एंड टीचिंग PMMMTT इसके अंडर उन्हें कोर्सेज बनाने के लिए कहा गया था टीचर्स के लिए एंड स्पेशली रिफ्रेशर प्रोग्राम्स। और जैसे एनुअल दिया गया है, एनुअल यानी वंस इन अ ईयर ये कोर्सेज स्टार्ट होते थे और ये कोर्सेज किए जाते थे, डाले जाते थे। और ये कोर्सेज को करने के बाद 15 वीक्स के बाद में एग्जाम होती है और एग्जाम होने के बाद में सक्सेसफुल होने के बाद में आपको सर्टिफिकेट दिया जाता है। ये सर्टिफिकेट आप अपने कैश प्रपोजल में डाल सकते हैं और यानी इसमें कोई आपको मना नहीं कर सकता कि ये कोर्स जो है ये चलेगा नहीं। अर्पित का 2018 February 2019 इस समय इसकी एग्जाम हुई थी और आप देखिए ओनली 0.5% टीचर्स अटेम्प्टेड ऑनलाइन एग्जाम्स अंडर अर्पित स्कीम। मैं एक और चीज बताना चाहती हूँ कि हमारे एकेडमिक स्टाफ कॉलेज ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट सेंटर की तरफ से एक कोर्स ऑनलाइन कोर्स अर्पित के अंडर आया था एंड दैट वाज रिफ्रेश कोर्स इन डिजास्टर मैनेजमेंट। उसमें भी करीब 1000 लोग एनरोल हुए थे ऑल ओवर वर्ल्ड से और करीब 200 टीचर्स और स्टूडेंट्स ने वो कोर्स को पास भी किया था, बट अभी वो रीलॉन्च नहीं हुआ, शायद नेक्स्ट इसमें वो रीलॉन्च होने वाला है। और ये देखिए बहुत कम टीचर्स ने इसका फायदा उठाया। टीचर्स के लिए स्पेशली क्यों बनाया गया था, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कोई कोई डिपार्टमेंट्स सिंगल टीचर ही उसको चलाते हैं, बहुत बार प्रिंसिपल्स अलाउ नहीं करते हैं, जाने नहीं देते हैं क्योंकि उनकी उनके स्टूडेंट्स को नुकसान ना हो, कोई प्रॉब्लम ना आए, इसके लिए वो कभी कभी मना करते हैं। तो ऐसे समय में ऐसे टीचर्स को रिफ्रेशर कोर्सेज मिलना चाहिए, ये इसका मेन एम था। और अर्पित के कोर्सेज उस समय स्टार्ट हुए, हर साल सेप्टेम्बर में आ जाता था, अभी शायद उसका आया नहीं, आएगा क्योंकि अभी सब जगह लेटर्स गए हुए हैं कि कौन कौन विलिंग है इसको करने के लिए, वो देखा जाता है। देखिए ये कोर्स को रीलॉन्च होने के लिए सबसे पहली कंडीशन है कि कम से कम एनरोलमेंट 500 होने चाहिए, यदि 500 से कम एनरोलमेंट होता है तो वो नेक्स्ट सेशन में लॉन्च नहीं होता है। दूसरी चीज मैं आपको बताऊंगी कि हमारे कोर्सेस कैसे रहते हैं कि एक बार हमने कोर्स डिजाइन कर दिया और ये बता दिया कि इस सेमेस्टर में इतने पेपर रहेंगे, सेकंड सेमेस्टर में इतने रहेंगे, थर्ड में इतने रहेंगे, वो बहुत सालों तक चलते रहते हैं, बट स्वयं का ऐसा नहीं है। स्वयं में यदि एक सेमेस्टर में कुछ कोर्सेज आए हैं सो नेक्स्ट टाइम में वो कोर्सेज आएंगे या नहीं आएंगे ये उसकी गारंटी नहीं होती है, ये बता नहीं सकते हैं।
ऐसा हम नहीं कर सकते कि पहली बार में वो बच्चा फेल हो गया था तो नेक्स्ट सेमेस्टर में वही कोर्स को करेगा और पास करेगा, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि स्वयं का मेन एम ऐसा है कि बच्चों को अलग अलग स्टूडेंट्स को अलग अलग कोर्सेज से एक्वाइंट किया जाए, उनको अपॉर्चुनिटी दी जाए कि उनको नए सब्जेक्ट पढ़ने को मिले, और इसलिए वो सेम कोर्सेज उसमें आते नहीं है। अपने यहाँ राष्ट्रसंत तुकड़ोजी महाराज नागपुर यूनिवर्सिटी में एमबीए के लिए स्वयं के कोर्सेज ऑप्ट करने की छूट दी गई है। सेकेंड और थर्ड सेमेस्टर में चार चार क्रेडिट के दो कोर्सेज करने के लिए स्टूडेंट्स को बताया गया है और उन्होंने सक्सेसफुली अभी किया भी है। सो इट इज ओनली एमबीए वेयर वी हैव अलाउड कोर्सेज इन नागपुर यूनिवर्सिटी। इसके बाद अर्पित के ये कोर्सेज, ये देखिए 20-21 के कोर्सेज थे, करीब 14 कोर्सेज आए थे। मैं आपको ये ऑनलाइन बताऊंगी कि कौन कौन से कोर्सेज, स्पेशली कॉमर्स का कोर्स काफी चला इसमें, अर्पित के रिफ्रेशर कोर्सेज में, और फिर हाँ इसके बाद में हम देखेंगे। यूजीसी ने जब मुक के कोर्सेज स्टार्ट किए तो उन्होंने यूजीसी मुक्स अ वर्टिकल ऑफ स्वयं करके एक वेबसाइट स्टार्ट की। हाँ, उसमें जो भी स्वयं के मेंटर्स हैं अभी जो अटेंड भी कर रहे होंगे, आपने देखा होगा कि आपको भी सेपरेट लॉगिन्स दिया गया था, बट अब वो लॉगिन्स में काफ़ी वो एक्टिव नहीं है, जो हम एक्टिविटीज डालते थे वो सब नहीं है। इसमें देखिए कुछ रेडियो जिंगल्स और वीडियो गैलरी में दिया हुआ है टू प्रमोट प्रमोशन ऑफ दिस स्वयं, बच्चों को स्वयं के बारे में पता चले, इसके लिए कुछ वीडियोज हैं। हेलो मैडम, आपकी आवाज नहीं आ रही। हेलो वैशाली मैडम, हेलो मैडम, अभी आ रही है। हाँ, बीच में चला गया था ना, कब से गया? हाँ, था बहुत देर से गया था। एक दो तीन मिनट हो गए। अच्छा, मैं शेयर कर रही हूँ स्क्रीन, देखिएगा। आपने सारा की खींची हुई फोटो छपी है मैगजीन में, दिखाना। देखो बेटा, हम तो तुझे कभी फोटोग्राफी का कोई कोर्स करवा ही नहीं सके थे, फिर इतनी बढ़िया फोटोग्राफी तूने कहाँ से सीखी? स्वयं से। स्वयं? भारत सरकार का ऑनलाइन कोर्स पोर्टल है, यहाँ हजारों कोर्सेज अवेलेबल हैं। अधिक जानकारी के लिए लॉगिन करें हमारी वेबसाइट www.swayam.gov.in पर, चुने हजारों मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज में से और सीखें कहीं भी कभी भी कुछ भी बिल्कुल मुफ्त। सर एक प्रॉब्लम है, बताइए। एमएससी फिजिक्स के स्टूडेंट्स आए थे और उनकी डिमांड ये है कि क्वांटम फिजिक्स के इलेक्ट्रिक पेपर उन्हें ऑफर हो, और मुश्किल ये है कि हमारे पास क्वांटम फिजिक्स के टीचर ही नहीं। स्वयं है ना, स्वयं भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन मूक्स कोर्स जो कि देश के चुनिंदा यूनिवर्सिटीज के बेहतरीन प्रोफेसर द्वारा पढ़ाए गए। अधिक जानकारी के लिए लॉग इन करें हमारी वेबसाइट www.swayam.gov.in पर, चुने हजारों मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज में से और सीखें कहीं भी कब। सर एक प्रॉब्लम है,
मदुरई के वेनु ने स्वयं से सीखकर तैयार किया अपना पर्सनल असिस्टेंट। शिलोंग की ग्रेस ने स्वयं से सीखा इटालियन पेस्टो सॉस पास्ता। अनंतनाग के वसीम ने स्वयं से सीखे लिटरेचर पढ़ाने के नए तरीके। इंदौर की सेजल ने स्वयं से सीखे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के नए रिएक्शंस। इन सब ने तो स्वयं से सीख लिया, आप कब शुरू कर रहे हैं? अधिक जानकारी के लिए लॉग इन करें हमारी वेबसाइट www.swayam.gov.in पर। चुने हजारों मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज में से और सीखें कहीं भी कभी भी कुछ भी बिल्कुल मुफ्त। ये कुछ ऑडियो गैलरी है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, ठीक है? और फिर हम देखेंगे यूजीसी मूक्स एक है, उसके बारे में, कोर्सेज के बारे में हम देखेंगे। फिर ईपीजी पाठशाला, ईपीजी पाठशाला और स्वयं करीब करीब समान है, बट द ओनली डिफरेंसेस ईपीजी पाठशाला में सारी चीजें दी हुई है बट एग्जाम नहीं होती है, सो देर इज नो हैंड होल्डिंग ऑफ टीचर एज सच। फिर हम देखेंगे स्वयं प्रभा। स्वयं प्रभा जो है फ्री डीटीएच चैनल फॉर एजुकेशन। डीटीएच चैनल इज डायरेक्ट टू होम चैनल और इसमें दिन भर लेक्चर्स आते रहते हैं और स्टूडेंट अपने कन्वीनियंस के हिसाब से वो लेक्चर्स को अटेंड कर सकता है। सो यूज ऑफ सैटेलाइट टेक्नोलॉजी इसमें रहता है, इसलिए इंटरनेट कनेक्टिविटी का कोई इशू नहीं रहता। देन 34 डीटीएच चैनल्स हैं इसमें which are devoted to telecasting of high quality educational programs on 24/7 basis using GSAT 15 satellite. Ab jo hai DD Fresh Dish, Free Dish, Dish TV Z and Jio Mobile app se bhi isko join kiya ja sakta hai. Iske baad each channel has 4 hours of fresh content every day which is repeated 5 more times to facilitate viewing as per convenience. कंटिन्यूस के जो कंटेंट्स है वो करिकुलम बेस्ड होते हैं ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे, और फिर लेक्चर्स आर बाय बेस्ट टीचर्स फ्रॉम प्रीमियर इंस्टीट्यूशंस एंड कवर्स ऑल डिसिप्लिन्स इंजीनियरिंग साइंस ह्यूमैनिटीज कॉमर्स। और एक और चीज मैं आपको बताऊंगी कि यदि आपके घर बच्चे हैं जो 11th 12th के लिए 12th कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यदि प्रिपेयर कर रहे हैं, सो देर इज अ चैनल नोन एज IITPAL चैनल, IIT प्रोफेसर असिस्टेड लर्निंग के चैनल्स हैं मैथमेटिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी में, जिसमें घर बैठे स्टूडेंट्स IIT के प्रोफेसर से पढ़ाई कर सकते हैं। सो हर स्टूडेंट तो हर बच्चा तो IIT में एंटर नहीं हो सकता, बट इन IIT प्रोफेसर्स से या स्टूडेंट्स कैन लाइक उनके साथ में बैठ के पढ़ाई कर सकते हैं, उनसे लर्न कर सकते हैं। देन यदि आपको अपना कोर्स बनाना है तो You need to know about this consortium for educational communication. ये UGC की ही एक body है, an autonomous inter-university center of UGC on electronic media. और इसको यदि आप क्लिक करते हैं, आपको कोई proposal डालना है, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद में you can submit your proposal. So this is about एक और सबसे important चीज़ है कि स्वयं से यदि student एकेडमिक क्रेडिट यदि जमात करते हैं तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में एक बहुत अच्छा आया है मल्टीपल एंट्री एंड एग्जिट इन एकेडमिक प्रोग्राम, जिसको एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स ABC बोला जाता है। ये एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स में बच्चों को सर्टिफिकेट डिप्लोमा या डिग्री अवार्ड की जाती है यदि इतने नंबर ऑफ क्रेडिट्स आपने जमा कर लिए। इसके बारे में तो अभी पूरी जानकारी इसमें मैंने नहीं दी है, बट ये यदि आप ओपन करते हैं ये ना UGC के साइट में, यदि आप ई बुक्स में जाएंगे तो सबसे पहले आपको ये गाइडलाइंस मिलेगी, और ये गाइडलाइंस में कभी कभी क्या होता है कि कोई बच्चा इंजीनियरिंग में एडमिशन लेता है बट उसको वो कोर्स अच्छा नहीं लगता और वो बीच में छोड़ देता है, तो यदि उसने फर्स्ट ईयर करके छोड़ा और जितने उसने एकेडमिक क्रेडिट अर्न किए हैं वो क्रेडिट अर्न करने के बाद में भी उसको कुछ सर्टिफिकेट या कुछ चीज मिलेगी, ऐसा नहीं कि वो उसका वेस्ट हो गया। उसने सेकेंड ईयर में जाके ना इंजीनियरिंग में ना जाते हुए कहीं पे और एडमिशन ले लिया, तो उसने वहां जो एकेडमिक क्रेडिट्स अर्न किए थे वो क्रेडिट पे भी उसको कुछ मिलेगा, डिप्लोमा मिलेगा या सर्टिफिकेट मिलेगा, कितने अर्न किए थे उसके ऊपर डिपेंड करेगा, तो ये आप देख सकते हैं। दूसरा है कि abc.gov.in है, यहाँ पे कुछ ही यूनिवर्सिटीज करीब 12 या 13 यूनिवर्सिटीज ने अभी तक एक्सेप्ट किया है कि हमारे स्टूडेंट्स को एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स के थ्रू उनको सर्टिफिकेट डिप्लोमा या डिग्री दी जाए। इसमें अकाउंट होता है और बनाना होता है, अभी इसके बारे में मुझे बहुत ज्यादा मालूम नहीं है, और ये मेरे रेफरेंसेस है। सो एक मैंने प्रेजेंटेशन अभी कम्प्लीट किया है,
इसके बाद में मैं आपको लाइव सारे वेबसाइट्स में जा जाके आपको मैं बताऊंगी कि कोर्सेस कैसे रहते हैं और कैसे किए जाते हैं। इससे रिलेटेड यदि आपको कुछ क्वेश्चंस पूछने हैं तो मैं यहाँ से ये स्टॉप शेयरिंग करती हूँ, और इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क मी हियर, और नहीं तो फिर मैं आपको स्वयं के जो मैम एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नहीं डाउट है, पेरेंट इंस्टीट्यूशन आपने बोला था तो पेरेंट इंस्टीट्यूशन तो यूनिवर्सिटी के लिए ठीक है, यदि कोई कॉलेज में भी ऐसे कोई फैकल्टी मेंबर कोऑर्डिनेट किया जाता है, फैसिलिटेटर गाइड रखा जाता है? सर मैं समझी नहीं आपका क्वेश्चन। आपने बोला फैसिलिटेटर मेंबर फैकल्टी मेंबर है, फैसिलिटेटर वो कॉलेज में भी ऐसा अपॉइंट किया जाता है? कॉलेज में ही अपॉइंट किया, जहाँ पे स्टूडेंट्स हम एनरोल करेंगे ना स्वयं के लिए। तो मैंने आपको कहा कि ये बच्चों को समझ में नहीं आता कि ये कोर्स में कौन सी चीज पढ़ना है या सबमिशंस क्या है, तो ये गाइड कर सकते हैं हम, यदि उसमें कोऑर्डिनेटर करके अपॉइंट होते हैं तो वी कैन गाइड आवर स्टूडेंट्स की देखो ये वीक का कंटेंट्स लॉन्च हो गया है और अब आप इसका असेसमेंट है वो सबमिट करना है, समय समय पे सबमिशंस रहते हैं, कुछ बोला जाता है तो वो काम उन लोग जो है कर सकते हैं, इसके लिए अपॉइंट किया जाता है। स्वयं मेंटर अलग है, स्वयं कोऑर्डिनेटर अलग है, बट आप स्वयं मेंटर को ही स्वयं कोऑर्डिनेटर करके भी अपॉइंट कर सकते हैं। मैडम आई हैव वन क्वेश्चन। यस मैडम आई एम अ फैकल्टी ऑन कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस, सो इफ आई वांट टू कंडक्ट दिस कोर्स इन माय यूनिवर्सिटी, सो इज दैट पॉसिबल? सो यू नीड टू बी अ फुल टाइम टीचर, देन ओनली यू कैन अप्लाई फॉर। यस नमस्ते मैडम जी। जी नमस्ते, बोलिए। मैडम जी मैं स्नेहा लगरौन नागपुर से बोल रहा हूँ। मैडम जी मैं अच्छा प्रोफेसर बनना चाहता हूँ, तो मैं कौन सा कोर्स ज्वाइन कर सकता हूँ स्वयं से? कहाँ से बोल रहे हैं आप, कहाँ के हैं? मैं नागपुर से बोल रहा हूँ, नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट से मैडम। अच्छा अच्छा, तो देखिए मैं अभी स्वयं का पोर्टल स्टार्ट करके बताती हूँ आपको, और उसमें कोर्सेज आप देखेंगे, आप सिलेक्ट कर सकते हैं, आप उसमें जो ढूंढने जहाँ से आप सर्च करते हैं वहाँ पे सर्च में आप अपने कोर्सेज जो भी आप पसंद करते हैं, मैंने कहा आपको करीब 2500 कोर्सेज हैं, तो इन 2500 कोर्सेज में आपके पसंद का जो कोर्स है वो आप कोर्स आपके पसंद के हिसाब से आपको जो चीज चाहिए है वो कोर्सेज आप उसमें कर सकते हैं। ओके मैडम, थैंक यू। हेलो, हाँ जी नमस्ते मैडम जी। आई एम डॉक्टर विशाल शेखावत फ्रॉम अमरावती जी। मैडम आपने डीटीएच थ्रू जो एजुकेशन चैनल्स का बताया, 34 चैनल्स जो एजुकेशन चैनल दिखते हैं डीटीएच थ्रू जी, तो उसका कोई बिफोर टाइम टेबल हमको मिलता है कि ये लेक्चर्स कल होने वाले? मैं अभी स्वयं प्रभा का ओपन करके बताऊंगी, उसमें हेल्प का पूरा मैनुअल है और पूरा टाइम टेबल और कौन से चैनल में से क्या चीज देखनी है वो हम पूरा सर्च कर सकते हैं, डाल सकते हैं। मैं बताती हूँ सर, अभी नेक्स्ट सेशन बताती हूँ जी। थैंक यू जी। वैशाली मैडम मुझे कितना टाइम है? डॉक्टर वैशाली मैम 10 मिनट। ओह 10 मिनट में खत्म करना है? 12:30 का दिया। अरे बाप रे, फिर मैं फटाफट बता देती हूँ मैडम, मुझे करीब करीब इसको। ठीक है ना मैम, कोई बात ठीक है, कोई बात नहीं मैम, आप करो। चलिए मैं जल्दी से शेयर करती हूँ स्क्रीन, क्योंकि मैडम ने अभी अल्टीमेटम दे दिया है 10-15 मिनट में, तो मैं जल्दी से आपको बता देती हूँ कोर्सेस क्या क्या रहते हैं। बट एक्चुअली ये मैंने आपको बताना था, ये मेरा सेशन करीब करीब 3 घंटे का होता ही है। Can you see my screen? Screen मेरी दिख रही वैशाली मैडम? Yes ma'am. हाँ. अभी yes ma'am. ये मैंने swayam.gov.in डाला, ये डालने के बाद में आपको ये दिखेगा, सबसे पहले एक वार्निंग आती है, क्योंकि क्या हुआ इसके कोर्सेज आने के बाद में बहुत बार लर्नर्स को ऐसे मेल आते थे कि आप अपना सर्टिफिकेट भेजिए हम आपको जॉब देंगे, बट वो फिर पैसे लेके मिसलीड कर रहे थे, तो एक बीवेयर ऑफ फ्रॉडुलेंट एंड फिशिंग मेल ईमेल्स के बारे में एक डाल दिया है। इसके बाद आप ये देखिए ये होम पेज है, ये होम पेज है, और होम पेज में मैंने अभी आपको ये पूरे 9 नेशनल कोऑर्डिनेटर्स के बारे में बताया था। हाँ, और यहाँ पे अभी देखिए एग्जाम की रजिस्ट्रेशन चालू हो रही है और शेड्यूल आने वाला है 2022 के लिए,
तो यहाँ पे ये फ्लैश होना चालू हो जाता है, होम पेज में आना चालू हो जाता है। इसके बाद ऑल कोर्सेस को यदि हम क्लिक करते हैं, ये मैंने ऑल कोर्सेस को क्लिक किया, और ऑल कोर्सेस को क्लिक करने के बाद में ये आपको कोर्सेज दिखेंगे। ये कोर्सेज बहुत सारे हैं, मैंने कहा आपको 2500 कोर्सेज हैं। ये मैंने यदि क्लिक किया तो ऑल में जाएगा AICTE के कोर्स, CEC के कोर्स, इग्नू के कोर्स, कौन सा कोर्स आपको करना है, कौन से वाले फील्ड का करना है आपको, PG का करना है, UG का करना है, MBA से रिलेटेड है, BA MEd से रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है। इवन 9th स्टैंडर्ड से 12th स्टैंडर्ड तक का भी आपको NIOS और इग्नू में आपको कोर्सेज मिल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें से CEC को सिलेक्ट किया। फिर ये पूछता है कोर्स के ड्यूरेशन के बारे में। कोर्स ड्यूरेशन 4 वीक के भी कोर्सेज है, 6 वीक के कोर्सेज है, 8 वीक के कोर्स। ये वीक का मतलब क्या होता है कि हर वीक में 2 से 3 मॉड्यूल को लॉन्च किया जाता है और वीक एंड में एक एग्जाम रखी जाती है, सिंपल असेसमेंट रहता है, और ऐसा 15 हफ्ते, 3 हफ्ते, 4 हफ्ते तक चलता है। और जैसे ये कंप्लीट हो जाता है फिर उसकी एक एग्जाम की डेट सबको आती है, ये डेट में एग्जाम होने वाली है। तो अभी मैंने इसमें से एक सिलेक्ट किया 15 वीक का कोर्स, ठीक है। फिर कोर्स एग्जाम डेट, अभी से इन्होंने कोर्स के एग्जाम डेट के बारे में डाला है, जो डेट आपको सूट करती है वो डेट के हिसाब से आप डाल सकते हैं। आपको क्रेडिट चाहिए है या नहीं चाहिए है, आप चाहते हैं कि नहीं मुझे क्रेडिट वाला कोर्स नहीं करना है, बिना क्रेडिट वाला करना है, तो आप कर सकते हैं। सो देखिए आप यहाँ देख सकते हैं कि ये एनिमेशन, एकेडमिक राइटिंग, दिस एकेडमिक राइटिंग इज वन ऑफ द बेस्ट कोर्सेज। इसमें करीब 1.5 लाख लोगों ने अभी तक एनरोल कर लिया है, और ये कोर्सेज ये हमारे कलीग्स ही थे, हम लोग ने साथ में ही कोर्स बनाए थे जब ये कोर्स लॉन्च हो रहे थे। आप देखिए ये इतने सारे कोर्सेज हैं, इसमें से आप कोर्सेज ले सकते हैं। मैं अपने कोर्स में जाके आपको बता रही हूँ, ये फंक्शनल फूड्स एंड न्यूट्रास्यूटिकल का एक मेरा कोर्स है। ये मैंने जैसे आपको कहा कि 5th टाइम 6th टाइम ये अभी एनरोलमेंट, ये मैंने पिछले हफ्ते स्टार्ट किया है कोर्स, 376 एनरोल हो चुके हैं इसमें। और ये इंट्रोडक्टरी वीडियो रहता है जो बताता है कि ये कोर्स में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ, इसके कंटेंट्स क्या रहेंगे, इसका इवेल्यूएशन कैसे करेंगे, इसका सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा। ये एक 5 मिनट्स का छोटा सा वीडियो रहता है। जो भी कोर्स आप ऑप्ट करना चाहते हैं वो कोर्स के ऊपर क्लिक कीजिए, ये वीडियो को एक बार आप सुन लीजिए। वीडियो सुनने के बाद में आपको पता चलेगा कि अच्छा ये कोर्स को ऐसे करना है। देखिए हर वीक में मैं क्या पढ़ाने वाली हूँ, ये यहाँ पे कोर्स लेआउट में दिया हुआ है, ये कोर्स लेआउट में दिया हुआ है, कौन कौन सी बुक्स आप रेफरेंस के लिए ले सकते हैं, फिर बायोडेटा है थोड़ा इंस्ट्रक्टर का, और कोर्स का सर्टिफिकेट कैसा होता है ये दिया हुआ है। अब इसके बाद में मैं इसमें एक्चुअल साइन इन करके आपको बताती हूँ कि कोर्स जो ऑलरेडी खत्म हो चुका है ना, वो वाला कोर्स मैं आपको बताती हूँ। CEC 2021 वाला बताती हूँ मैं आपको। नेक्स्ट, ये कोर्स माय कोर्सेस, गो टू कोर्स। अब देखिए ये कोर्स पे आ जाता है, इसमें यहां से week 1 से लेके week 15 तक ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, इसलिए आपको पूरा दिख रहा है। अभी नया कोर्स जो मैं दिखाऊंगी उसमें कुछ भी नहीं, क्योंकि वो 10 जनवरी से चालू होने वाला है, लॉन्च हो गया है, बट मैं एक्चुअल लॉन्चिंग जो करने वाली हूँ वो हर वीक करूंगी। अभी मैं यहाँ से एक वीक का आपको दिखा देती हूँ। ये जो आपको सामने दिख रहा है, दिस इज डिस्कशन फोरम, आस्क अ क्वेश्चन करके आता है, सॉरी अनाउंसमेंट आता है। अनाउंसमेंट में जो भी चीज मैं लॉन्च करती हूँ या मुझे कुछ बताना होता है तो मैं स्टूडेंट्स को यहाँ इसके थ्रू बताती हूँ। ये सबसे पहला मेरा ये था, क्या नाम से अनाउंसमेंट था कि ये कोर्स कैसा रहेगा, शॉर्ट फॉर्म के सब जो भी शॉर्ट फॉर्म्स मैं यूज कर रही थी उसका मतलब क्या है, ये सारी चीज मैंने फर्स्ट अनाउंसमेंट में डाली थी। फिर जब जैसे जैसे मैंने लॉन्च किया एक एक वीक का, ये हर वीक का मैंने अनाउंसमेंट यहाँ पे दे दिया है, ये हर वीक का मैंने यहाँ पे अनाउंसमेंट दिया। अब मुझे उनको एग्जाम के बारे में बताना था तो अब एग्जाम के डिटेल्स मैंने यहाँ डाले हैं। अब जैसे ही रजिस्ट्रेशन होगा उसके बारे में मैं बताऊंगी,
हॉल टिकट इशू होंगे उसके बारे में मैं बताऊंगी, ऐसे में उनको अनाउंसमेंट देती जाती हूँ। जो भी मैं अनाउंसमेंट यहाँ डालती हूँ ये इनके मेल पे चला जाता है, इनको मेल आता है कि मैंने क्या डाला हुआ है। फिर इसके बाद आस्क क्वेश्चन जो हम बता रहे थे डिस्कशन फोरम के बारे में, सो डिस्कशन फोरम क्या होता है, यदि मैं आस्क क्वेश्चन को क्लिक करती हूँ तो स्टूडेंट्स अभी देखिए बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि एग्जाम की डेट क्या है, ये कैसा है, ये सारी चीजों के क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। ये सब क्वेश्चन उन लोग पूछते हैं, कभी कभी क्वेश्चन के आंसर कोई पार्टिसिपेंट ही लर्नर दे देता है या इसके आंसर मैं देती हूँ। देखिए ये किसी ने पूछा था, इसका आंसर मैंने दे दिया, तो ये आंसर कैसे दिखेगा आपको, ये क्वेश्चन पूछा था ये मैंने आंसर दिया। सो ये क्वेश्चन के आंसर मुझे देखते रहने पड़ते हैं कि स्टूडेंट्स ने कोई क्वेश्चन पूछे हैं क्या। ठीक है, एक बार क्या हुआ था, मैंने वीक 9 नहीं डाला और वीक 10 मैंने डाल दिया, तो मुझे 2-3 ऐसे डिस्कशन फोरम में आ गए थे कि अरे आपने वीक 9 तो डाला ही नहीं है। फिर मैंने उन लोगों को एक्सप्लेनेशन दिया कि बाय मिस्टेक मैंने 10th वीक पहले एक्सपोज कर दिया है, 9th वीक मैंने आज डाला है। सो ऐसे लर्नर्स भी रहते हैं जो आपको बताते रहते हैं कि यहाँ कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई है। सो दिस इज अबाउट डिस्कशन फोरम। ठीक है, फिर उसके बाद है प्रोग्रेस। प्रोग्रेस का मतलब जितने भी असाइनमेंट्स आप सबमिट करेंगे उसके मार्क्स आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे। मैं आपको एडमिन का दिखा रही हूँ तो मुझे यहाँ पे कोई मार्क्स नहीं दिखेंगे, बट जिन्होंने भी यहाँ पे सबमिशंस किया है उनके मार्क्स यहाँ पे उनको दिख जाते हैं। और इसमें कंपल्सरी था कि हमने MCQs दिया था पूरे 15 वीक के लिए। UGC ने कंपल्सरी किया था कि इन 15 वीक में कम से कम 3 सब्जेक्टिव असाइनमेंट होने चाहिए, ताकि वो सब्जेक्टिव असाइनमेंट उनको यानी उनको लिखते आना चाहिए। ठीक है, इसके बाद में मैं आपको वीक 1 का एक बताती हूँ ओपन करके। हर वीक में ऐसा आपको दिखेगा 2-3 मॉड्यूल, उसके वीडियो के लेक्चर्स, ठीक है, उसका ई टेक्स्ट, उसके वेब लिंक्स, उसका प्रैक्टिस असाइनमेंट, और फिर एंड के वीक में उसका वीक 1 ग्रेडेड असेसमेंट। ऐसा हर जगह मिलेगा। अभी 30 मिनट्स का एक बड़ा वीडियो ना होते हुए 10-10 मिनट्स के 3 वीडियो बताए गए थे कि आप बड़ा वीडियो मत बनाइए, क्योंकि स्टूडेंट्स का अटेंशन स्पैन बहुत कम होता है। हाँ, वो थोड़े देर के बाद में कहीं और ध्यान देने लगते हैं। सो हर ये वीडियो के नीचे में कुछ स्टूडेंट असेसमेंट के क्वेश्चंस थे जो ये ग्रेडेड नहीं था, यानी इसको मार्क्स नहीं थे। यहीं पे यदि स्टूडेंट इसको अटेम्प्ट करते हैं तो उसको पता चल जाएगा कि ये सही है या गलत है। ये मैंने चेक आंसर को क्लिक किया और आंसर को क्लिक करने के बाद में ये आंसर्स इसके आ गए। और इसमें लिखा है कि यदि करेक्ट है तो क्यों करेक्ट है, और यदि इनकरेक्ट है तो क्यों इनकरेक्ट है, और उसका सही आंसर क्या है। ये देखिए, फर्स्ट का आंसर आया इनकरेक्ट, द आंसर इज इनकरेक्ट, करेक्ट आंसर इज जापान। ठीक है, सो इसके पहले वीक 1 इंट्रोडक्शन और वीक 1 कंक्लूजन, इस वीक में मैं क्या पढ़ाने वाली हूँ ये सारा दिया जाता था, और इस वीक में हमने क्या पढ़ा ये सारा उसका कंक्लूजन में दिया जाता था। इसके बाद ये 3 वीडियो मैंने आपको बताए। इसके बाद ई टेक्स्ट जो मैंने क्वाड्रेंट 2 बताया आपको, क्वाड्रेंट 2 में ऐसा ही वो लेक्चर के पूरे नोट्स, ये मैंने आपको कहा 3000 वर्ड्स के नोट्स रहते हैं, और यहाँ से इसको नए विंडो में ओपन किया जा सकता है और वहां से इसको डाउनलोड किया जा सकता है। ये जो लेक्चर के नोट्स बनाए हुए हैं वो करीब 3000 वर्ड्स के होने चाहिए, और इट शुड बी फ्री फ्रॉम प्लेगरिज्म। प्लेगरिज्म का एंटी प्लेगरिज्म रिपोर्ट पहले ही सबमिट करनी पड़ती है ताकि आप ये इसको अपलोड कर सकें। ठीक है, इसमें 10% जो है वो जैसे डेफिनेशन है कुछ है ये हम एज इट इज लेते हैं तो वो परमिटेड रहता है। इसके बाद वेब लिंक्स दी हुई रहती थी। पहले क्वाड्रेंट 3 वेब लिंक हुआ करता था, तो वेब लिंक्स हम देते थे कि यदि स्टूडेंट को किसी चैप्टर के बारे में ज्यादा पढ़ना है तो वो यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके पढ़ सकता है। इसके बाद में अलग अलग मॉड्यूल्स हैं। एक मैं ये बता दूं, वीक 1 ग्रेडेड असेसमेंट, यानी वीक 1 ग्रेडेड असेसमेंट मतलब इस वीक अब ये मैंने असाइनमेंट सबमिट नहीं किया है तो ये बोल रहा है कि ड्यू डेट इसकी जो है वो पास हो गई है और आपने अटेम्प्ट नहीं किया, तो ये क्वेश्चन पेपर ओपन हो जाता है, कौन से आंसर है इसके आंसर ओपन हो जाते हैं। ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस है। हर इसमें 8-10 क्वेश्चंस देने पड़ते थे, एक एक मार्क सबको देना पड़ता था, और ये इंटरनल असेसमेंट में जाता था। ऐसे सारे वीक के ये रहते हैं। ये हो गया आपका स्वयं का। स्वयं
में आप जा सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। और लेट मी टेल यू अनदर थिंग, यदि आपको कोई कोर्स करना है तो अभी एक स्टूडेंट जो नंदुरबार के थे उन्होंने मुझे पूछा था कि उनको पर्टिकुलर कोई स्किल या कोई अलग चीज सीखनी है। सर आपको जो भी चीज सीखना है आप यहाँ पे सर्च बॉक्स में कोर्स कैटेगरी अलग में, अब जैसे मैंने यहाँ पे डाला रिफ्रेशर कोर्सेज, हाँ रिफ्रेशर कोर्सेज, तो रिफ्रेशर कोर्स को यदि मैंने क्लिक किया तो अभी वाले में तो कोर्सेज नहीं है, बट एनरोलमेंट क्लोज और ऑनगोइंग में आपको कुछ कोर्सेज दिखेंगे जो ये चल रहे थे। ये इतने कोर्सेज थे जो पिछले कोर्स में चले थे। अपने पुणे का भी है रिफ्रेशर कोर्स इन टीचर एंड ट्रेनिंग, आपको कभी ऐसे कोर्स मिलते हैं ना ये आप जरूर कीजिए। आईसीटी के कोर्सेज है, हाँ जो जनरल कोर्सेज रहते हैं ये आप जरूर कीजिए, ये काम आते हैं कोर्सेज, बहुत काफी पढ़ने को भी मिलता है इसमें। सो ये है अर्पित के कोर्स, ये वाले आए नहीं है बट आप देख सकते हैं हमेशा उसमें आपको अपकमिंग एनरोलमेंट में आप रिफ्रेशर डालेंगे तो अपकमिंग में आपको दिख जाएंगे, वहां पे आप एनरोल कर सकते हैं। वैसे मुझे आते हैं तो मैं इसको सर्कुलेट भी करती हूँ और स्वयं मेंटर्स के ग्रुप में भी डालती हूँ, ठीक है। तो ये हो गया स्वयं के बारे में। दूसरा मेरे को जो आपको बताना था वो था स्वयं प्रभा, ये अभी सर ने पूछा था इसके बारे में वो बता दूं मैं। स्वयं प्रभा, स्वयं प्रभा को क्लिक किया तो फर्स्ट जो आएगा उसको ही आप क्लिक कीजिए। स्वयं प्रभा में मेरे भी अभी लेक्चर्स आ रहे हैं, मैंने भी बीएससी पार्ट वन के लिए बनाया है कोर्स एक, ये आप जल्दी से देख लीजिए। गांव के बालकों में उत्तम से उत्तम शिक्षा मिले, मान ले पल भर के लिए शायद हमारे पास हर गांव में अच्छे टीचर ना हो, लेकिन आज का विज्ञान हमें लॉन्ग डिस्टेंस एजुकेशन के लिए पूरी ताकत देता है। शहर में बैठ करके भी उत्तम से उत्तम शिक्षक के माध्यम से गांव के आखिरी छोर पर बैठे हुए स्कूल के बच्चों को हम पढ़ा सकते हैं। हम सैटेलाइट व्यवस्था का उपयोग, उस आधुनिक विज्ञान का उपयोग हम गरीब बच्चों की शिक्षा के लिए क्यों न करें। ये हमारे प्रधानमंत्री जी का छोटा सा एक शॉर्ट में दिया हुआ है कि कैसे हम इंटरनेट को यूज करते हुए कैसे इनको एजुकेशन को ज्यादा से ज्यादा बढ़ा सकते हैं। इसमें आपको एक ना हेल्प मैनुअल दिखेगा, ये हेल्प मैनुअल में आप जाइए और ये एक पीडीएफ फाइल है, आप ये डाउनलोड कर सकते हैं और इसमें आपको फ्री डिश कैसे लगाना है, कौन से एंगल में रखना है, ये आपको सब बताता है। और सर्च में जाके कौन से वाले चैनल में आपको जाना है वो चैनल आप ये ढूंढ सकते हैं, कौन से चैनल में कौन से प्रोग्राम्स आ रहे हैं वो आप यहाँ से देख सकते हैं। थोड़ा सा इसमें देखना होता है और उसके बाद में आपको ये पता चल जाएगा कि कहाँ पे क्या क्या हमें मिल सकता है, ठीक है। ये स्वयं प्रभा के बारे में है। इसके बाद में टाइम कम है इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट जा रही हूँ। एक ईपीजी पाठशाला करके बहुत अच्छा, स्पेशली जो पीजी के स्टूडेंट्स हैं उसके लिए ये बहुत अच्छा एक पोर्टल है, जहाँ से जाके आप कोई भी कोर्सेज घर बैठे पढ़ सकते हैं। ये देखिए इसका होम पेज है, बस थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए, थोड़ा सा नीचे आइए, आपको हर कोर्स और उसके बाजू में एक नंबर दिखेगा, ये नंबर जो है ये इसके मॉड्यूल्स है, कितने मॉड्यूल्स तैयार हैं वो आपको दिखेगा, ए से लेके जेड तक जो भी आपको कोर्स के नाम मालूम है वो कोर्स के नाम आप यहाँ ढूंढ सकते हैं और उसमें आप देख सकते हैं। मैं एक मिनट के लिए कॉमर्स का चालू करती हूँ और ये पेपर हम देखते हैं पीजी के, इसमें मैनेजरियल इकोनॉमिक्स के 35 मॉड्यूल्स हैं। 35 में मैनेजरियल इकोनॉमिक्स को मैंने ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द फर्म को यदि या इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट्स को मैंने क्लिक किया तो इसमें देखिए पहला आया ई टेक्स्ट। ई टेक्स्ट यानी इस लेक्चर के नोट्स, ये लेक्चर के नोट्स आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। ये किसने बनाया है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के हैं ये कोऑर्डिनेटर यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के हैं, इन्होंने ये कोर्स बनाया है। और ये लेक्चर के नोट्स अगेन इट इज प्लेगरिज्म फ्री, बहुत अच्छा है क्योंकि ये कोर्स बनाने के लिए इनको 7.5 लाख रुपए मिले थे। लर्न मोर में आप जा सकते हैं, ग्लॉसरी मिलेगी आपको, कौन कौन सी बुक आप रेफर कर सकते हैं ये मिलेगा आपको। और सेल्फ लर्निंग में स्टूडेंट ये लेक्चर के नोट्स को
का वीडियो देख सकते हैं। सो घर बैठे सारी चीज बच्चों को बिना पैसे दिए मिल सकती है, बट इसमें एक ही है कि स्टूडेंट को पढ़ना है तो पढ़े, ना पढ़ना है तो ना पढ़े, और इसमें कोई सर्टिफिकेट या कोई एग्जाम नहीं होती, सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता कंप्लीशन का। बट मैं टीचर्स को भी बताना चाहूंगी कि आप जरूर इसमें जाइए और यहाँ से आप अपने लेक्चर के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, और आप पढ़ाने के लिए स्टूडेंट्स को भी बोल सकते हैं कि आप यहाँ से लेक्चर्स डाउनलोड कर लीजिए और ये बच्चे पढ़ सकते हैं यहाँ से। ऐसे हर सब्जेक्ट में आपको कोर्सेज मिलेंगे होम में जाके। मैंने स्पेशली कॉमर्स का बताया क्योंकि अपने धनवटे नेशनल कॉलेज में कॉमर्स का है, इसलिए मैंने कॉमर्स का आपको ओपन करके बताया। लेकिन आपके घर में पीजी के कोई भी सब्जेक्ट के बच्चे हैं तो आप उनको बोलिए घर बैठे वो इतने अलग अलग सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं, वीडियोज वॉच कर सकते हैं। दिस इज अबाउट ईपीजी पाठशाला। अभी लास्ट में मैं आपको बताने वाली हूँ सीईसी के बारे में, कंसोर्शियम फॉर एजुकेशनल कम्युनिकेशन, सीईसी। सीईसी को क्लिक किया तो पहला जो आता है वो ये आता है, और सीईसी में यहाँ अभी आपको यदि प्रपोजल देना है तो फिर वो यहाँ आप ये होम पेज में ही है, ये देखिए ये इसका होम पेज है, ये नड्डा सर है यहाँ के डायरेक्टर, और इसको आपने एक्सप्लोर किया तो यहाँ से आपको सबमिट योर प्रपोजल में आप जा सकते हैं और सबमिट कर सकते हैं। इसको आपको क्लिक करना है तो प्रपोजल आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मैंने अभी आप वीडियो वगैरह दिखाया नहीं, आपको एक इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाना पड़ता है और जो भी फॉर्मेट है वो फॉर्मेट में आपको सबमिट करना कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैंने आपको ये नहीं बताया कि कोर्स यदि आपको बनाना है तो कैसे करना है, यदि आप मुझे परमिट करेंगे वैशाली मैडम तो 10 मिनट में मैं वो एक्सप्लेन कर देती हूँ। हाँ मैम, ठीक है, तो मैं वो शेयर करती हूँ, एक मिनट। मैडम शेयर हो रहा है क्या वैशाली मैडम? हाँ मैम, हाँ मैम शेयर हो रही है। चलिए मैं फास्ट थोड़ा सा ये कर देती हूँ फ्रॉम द स्टार्टिंग, डेवलप कैसे करना है आपको अपना मूक का कोर्स। इसमें मैं आपको बताने वाली हूँ एलिजिबिलिटी और प्रीरिक्विजिट क्या रहेगा, फिर कोर्स के बारे में कैसे अप्लाई करना है, फाइनेंशियल असिस्टेंस, फोर क्वाड्रेंट अप्रोच और टीम ऑफ एक्सपर्ट्स। इसमें आपको 13.5 लाख रुपए मिलते हैं यदि आपने 4 क्रेडिट कोर्स बनाया तो, और आपका कॉलेज जो है वो 2F 12B में होना चाहिए, क्योंकि देखिए पैसा कहाँ जाएगा ना, जहाँ पैसा जाएगा उसका बराबर उनको यूसी यूटिलाइजेशन सर्टिफिकेट मिलना है, इसलिए वो कहते हैं कि 2F 12B में आना चाहिए। जो भी डेवलप कर रहा है उसको 5 ईयर्स का पीजी टीचिंग एक्सपीरियंस रहना चाहिए, यूनिवर्सिटी से कंसेंट मिलना चाहिए, और आप में खुद सेल्फ कैपेबिलिटी होनी चाहिए, क्रिएशन ऑफ टीम की, एडिक्वेट मल्टीमीडिया एनरिचमेंट की, कमिटमेंट की, ब्रांडिंग की, मार्केटिंग की। कोर्स चालू है बराबर आपको व्हाट्सएप से, फिर आपके फेसबुक से, आपके लिंक्डइन से, इंस्टाग्राम से, आपको सबको बताना पड़ता है कि देखो भाई ये कोर्स लॉन्च हो गया है आप ज्वाइन करो, क्योंकि एडवर्टीजमेंट आपको ही करनी होती है, मार्केटिंग आपको ही करनी होती है। फिर उसके बाद है जो कौन सा कोर्स आपको बनाना है, आप एक ऐसा कोर्स सिलेक्ट कीजिए जो हाई डिमांड में है, आपको टारगेट ऑडियंस ज्यादा से ज्यादा मिल सकते हैं, और सारे यूनिवर्सिटीज का आप सिलेबस पहले उसके लिए स्टडी कीजिए, एंड देन यू कम आउट विद अ कॉमन सिलेबस। एक बार कॉमन सिलेबस आ गया, क्यों हमें सबका देखना है, क्योंकि यदि क्रेडिट ट्रांसफर के लिए किसी यूनिवर्सिटी के बच्चे लेना चाहते हैं तो उनका सिलेबस और आपके कोर्स का सिलेबस करीब करीब समान होना चाहिए, और फिर आने के बाद में यू डिसाइड अपॉन द क्रेडिट्स, नंबर ऑफ मॉड्यूल्स, ड्यूरेशन ऑफ द कोर्स। एक क्रेडिट मैंने आपको कहा 13 से 15 घंटे का लर्निंग रहता है, और क्रेडिट्स आपके 2 से 6 तक हो सकते हैं, 2 से 6 यानी यदि 2 क्रेडिट है ना एक हफ्ते में 2 लेक्चर,
6 क्रेडिट यानी एक हफ्ते में 6 लेक्चर ऐसे आपको अपलोड करने पड़ते हैं। और कोर्स को डिवाइड कीजिए मॉड्यूल्स में, जैसे हम लेक्चर्स बोलते हैं उसको, फिर कितने ड्यूरेशन में आपको डालना है ये डाल सकते हैं। वो कोर्स के ऑब्जेक्टिव्स बनाइए, लर्निंग आउटकम्स बनाइए, कोर्स कंटेंट बनाइए और उसका इवैल्यूएशन क्राइटेरिया बनाइए। उसके बाद में एक इंट्रोडक्टरी वीडियो बनाइए और वीडियो बनाने के बाद में ये सीईसी के साइट में जाके आप इसमें सबमिट कर दीजिए, इसमें आप सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद में यदि आपका कोर्स शॉर्टलिस्ट होता है तो आपको पहले 10% फंड्स दिए जाते हैं, आपको कोर्स स्टार्ट करने के लिए बताया जाता है बनाने के लिए। फिर 70% ग्रांट रिलीज होती है जब आप 10% का यूसी सबमिट करते हैं, और बचे हुए 20% जब आपका कोर्स कंप्लीट हो जाता है तब मिलता है। ये बराबर से देते हैं, देरी हमारे तरफ से ही होती है। 4 क्वाड्रेंट के बारे में मैंने अभी आपको बताया, और उसके बाद में इसके सबके स्पेसिफिकेशंस है। यदि आपकी स्लाइड है तो उसका फॉन्ट साइज क्या होगा, हेडिंग का क्या रहेगा, सब हेडिंग का क्या रहेगा, बॉडी का क्या रहेगा, फिर इलस्ट्रेशंस डेमोन्स्ट्रेशंस कैसे देने हैं, फिर कितने कितने मिनट का। मैंने आपको कहा कि 8 से 10 मिनट का ही एक वीडियो बोला जाता है, उसमें करीब करीब 25% टाइम जो है वो टीचर ने दिखना चाहिए। इंडियन फेसेस ही दिखने चाहिए, फॉरेन के फेसेस नहीं दिखने हैं। फिर UGC MHRD और स्वयं का इसमें लोगो रहता है, और ये गलत है, टीचर जो है वो कहीं देख के पढ़ा रहा, एक कंप्यूटर की तरफ देख रहा है, ये स्क्रीन ब्लैंक है, ये बहुत छोटा छोटा कुछ दिख रहा है। तो ऐसे नहीं आना चाहिए, कैसे होना चाहिए, आई कॉन्टेक्ट होना चाहिए, ग्राफिक्स यूज में लाइए, डेमोन्स्ट्रेशन होना चाहिए, एनर्जेटिक प्रेजेंटेशन होना चाहिए। और ये देखिए ऐसा पीछे में आपको क्रोमा लगता है। जब मेरे रिकॉर्डिंग होते थे मैंने एक हैदराबाद की टीम को बुलाई थी, वो सब पूरा सामान लेके आते थे और रिकॉर्डिंग करते थे, तो ये सब क्रोमा लगता है ताकि बैकग्राउंड में यदि कोई चीज चेंज किए तो फिर जो है वो इसमें वेंडर्स की लिस्ट थी, लिस्ट ऑफ वेंडर्स था जिनको हम पहले यानी उसमें से सिलेक्ट कर सकते थे, अब ये वेंडर्स की लिस्ट चली गई है। फिर आपका जो ई टेक्स का डॉक्यूमेंट है वो करीब 3000 वर्ड्स का होना चाहिए, एटलीस्ट 8 to 10 पेजेस का। इसमें आप इमेजेस, हैंड ड्राइंग्स, मैप्स, ग्राफ्स दे सकते हैं, सिस्टमैटिक और लॉजिकल होना चाहिए। और फिर जो उर्कुंड करके हम एंटी प्लेगरिज्म के लिए सॉफ्टवेयर दिया गया है उससे चेक करके आपको देना पड़ता है, और फिर सेल्फ असेसमेंट के क्वेश्चंस डालने पड़ते हैं, और लर्न मोर में डालना पड़ता है। टीम ऑफ एक्सपर्ट्स, आपको कंटेंट राइटर्स लगते हैं, वीडियो प्रेजेंटर्स लगते हैं, कंटेंट रिव्यूअर्स लगते हैं और टेक्निकल रिव्यूअर्स लगते हैं, और हर एक के जो रेम्यूनरेशन है वो फिक्स्ड है इसमें। और उसके बाद एक आपको यूनिवर्सिटी का कंसेंट लेटर लगता है, और ये गाइडलाइन है UGC MOOC, मैंने आपको दिखाया नहीं, उसमें एक MOOC गाइडलाइन गैजेट के ऊपर एक आपको मिलेगा, वहां से आप गाइडलाइन सारी डाउनलोड कर सकते हैं और ये आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, एक ये छोटा सा वीडियो है IIM बैंगलोर का है, ये जरूर देखिए, और इसके बाद मेरा लेक्चर खत्म हो गया। And go on till you come to the end, then stop. This is a quote by Lewis Carroll from Alice in Wonderland, and this is exactly what we're going to do today. Hi, I'm Jennifer, and welcome to a bright, crisp morning to IMV. Today, I'm going to take you through a day in the life of the video production team. Video production is a key aspect in the MOOC development of IMVX. So let's begin. I see there's something interesting brewing out there. I'm really curious to know. Thank you.
What we are witnessing out here is a pre-production team meeting wherein the team plans and brainstorms for an upcoming MOOC production. This team meeting usually comprises of the professor, the research associate, the instructional designer, the creative designer, the camera lead, and of course, the video production lead. The major discussion point in this pre-production meeting is the instructional design strategy, the color palette, the visual design that has to be used for the MOOC, the number of days the MOOC is required to be shot for, and the aesthetics. So folks, we are on an outdoor shoot location. The cameramen are setting up. On site, we have the pedagogical research associate who is a subject matter expert and collaborates with a professor on building the course. We also have a professor and a guest speaker who is being interviewed. Oh, I think we're ready to roll. Wondering what we are doing in here. We have a multi-camera setup, which is for a live recording session. Oftentimes, we record a live classroom session so that our learners on the MOOC platform get the experience of being in a class at the Indian Institute of Management, Bangalore. So here we have the IMBX studio. Let's take a look. I think the recording light is on, which is indicative of the fact that there's a live recording session going in here. Let's take a look. Hi. I hope I'm not disturbing you. This room is soundproof, which ensures that there's no disturbance from outside. The camera is all set, and the script is also uploaded on the teleprompter from which the professor can take cue. There, we have an aptly placed clock that's diagonally opposite the professor, which you can take a look at a quick glance. I also feel that this ensures that there's no further prompt. Every video is for 4 to 6 minutes. This also gives the professor a cue that he needs to stop after 5 minutes, or maybe 6. I think they're going in for a retake. Are you? Yes. So sometimes the problem is that there are a lot of disruptions, interruptions, as a result of which the professor, the ID, and the PRAs decide to go for a retake. This fantastic piece of equipment that I have in front of me is called a glass board. The idea behind having a glass board is that nothing blocks your view or nothing disrupts your view, but you get the whole view of the board in one go. Let's take a look at it. Exactly do we use a Wacom? For example, if the professor wants to highlight something in his PowerPoint or probably in his Excel sheet or make annotations or notes in a slide, he uses a Wacom. The action is thereafter captured by a software called Camtasia. Whoa, did you just see what happened? Let's find out more about it. So here we are in the edit room. The team is working on the post-production. The editor and the creative consultant are working together on getting the designs onto the edit desk. The PRAs and the instructional designers work very closely with the editors. As you can see, the PRA is briefing the editor on the edit notes. The video is now complete and the PRA is uploading it.
And with this, we explored the different aspects of video production at IMBX. We saw our team sprinkle magic and transform a script into a cool MOOC video. And what can I say? No wonder we're the best MOOCers in the world. So with this, we have finished. इसके बाद मेरा कंप्लीट हो गया. यदि आपको कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हैं. यू कैन आस्क मी क्वेश्चंस. सो थैंक यू वंस अगेन डॉक्टर जिस्कार सर फॉर इनवाइटिंग मी एंड ऑर्गेनाइजिंग दिस वेबिनार ऑन स्वयं एंड मूक्स. और बहुत इम्पोर्टेंट है, मुझे लगता है टीचर्स को स्टूडेंट्स को इसके बारे में मालूम होना चाहिए. और यूजीसी ने काफी इसमें पैसा डाला है और अभी तो हर जगह ये है कि 40-60% यानी 40% हर टीचर को ऑनलाइन लेना है और 60% ऑफलाइन लेना है. तो इसका मतलब ये है कि जितने कोर्सेज स्वयं के इसमें है वो आप बताइए अपने स्टूडेंट्स को करने के लिए वहीं से. Hello. आप हाँ जी बोलिए. हेलो. हाँ जी बोलिए धनंजय जी. हेलो. हाँ बोलिए. हेलो मैडम. हाँ बोलिए मैडम. आवाज आ रही है मेरी? हाँ आ रही. हेलो. हाँ सर बोलिए ना प्लीज जल्दी बोलिए. हाँ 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 मैडम एक क्वेश्चन है. ये ऑनलाइन कोर्सेस और वर्सेस ट्रेडिशनल कॉलेजेस, तो आपके ओपिनियन से क्या है मैडम कि ये ऑनलाइन केस में, क्योंकि अभी तो ऐसा कोविड में ऐसा हुआ है कि बच्चे ऑनलाइन कर रहे हैं तो अभी तो कॉलेज में आने की इच्छा नहीं दिखा रहे हो. उनको लगता है कि ऑनलाइन ही रहे तो अच्छा है. हाँ, क्योंकि जल्दी उठना पड़ता, तैयार होना पड़ता, आना पड़ता है ना, तो बच्चों को अच्छा नहीं लगता. तो ऑनलाइन के एनवायरमेंट में ये ट्रेडिशनल कोर्सेस सस्टेनेबल रहेगी क्या होगा आपके ओपिनियन से क्या है? ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है. सर इसका आंसर मैं दूंगी कि जिन्होंने ये ऑनलाइन कोर्सेस चालू किए थे क्या वो बंद हो गए? स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटीज और बाकी जिन्होंने, कुछ नहीं बंद हुआ. सो ट्रेडिशनल क्लासरूम टीचिंग कभी बंद नहीं हो सकती सर, वो हमेशा रहेगी. जो टच टीचर से स्टूडेंट को मिलता है, जो उनकी भावनाएं रहती है, जो हम समझते हैं, जो चीजें होती है, वो कभी बंद नहीं हो सकता. और ऑनलाइन जो टीचिंग है वो सप्लीमेंट जैसा हमेशा रहेगा. ये एक तरीका रहेगा जिसके थ्रू स्टूडेंट्स को और नॉलेज मिलता रहेगा, बट वो हम उसको रिप्लेस नहीं कर सकेंगे. ऑनलाइन आप सोचेंगे कि ऑनलाइन से हम ऑफलाइन को रिप्लेस कर रहे, तो ऐसा कभी नहीं होगा, हो भी नहीं सकता, है ना. सो जिन्होंने स्टार्ट, मैंने आपको सबसे अच्छा एग्जांपल किया कि जिन्होंने अपनी यूनिवर्सिटीज, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटीज, उन्होंने ऑनलाइन कोर्सेस चालू किए, क्या वो यूनिवर्सिटी बंद हुई? कुछ बंद नहीं हुआ. टीचिंग तो अभी भी चालू है, यूनिवर्सिटीज अभी भी चालू है, तो ऐसी ये सब चीजें चली रहेगी. बट स्टूडेंट को अच्छी चीजें और पढ़ने का मौका मिलेगा. जब वो उल्टा सीधा पढ़ते हैं, देखते हैं अलग अलग चीजें, तो क्यों ना वो फिर ये साइट से पढ़ेंगे अच्छी चीजें. यदि उनको चाहे, जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बहुत सीरियसली पढ़ना चाहते हैं, करना चाहते हैं, उनको अच्छी चीजें मिलेगी. ओके थैंक यू मैडम. हेलो मैडम. हाँ जी. आई एम डॉक्टर बिपाशा घोषाल फ्रॉम धनवटी नेशनल कॉलेज, डिपार्टमेंट ऑफ हेड डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश. आपका सेशन बहुत ही अच्छा था मैडम. रियली इट वाज वेरी वर्थ लिसनिंग एंड वेरी इंफॉर्मेटिव. मेरा एक प्रश्न है कि ये जो आपने बताया अभी, जो ई पाठशाला जो कोर्सेज जो तैयार करते हैं, ये सिर्फ पीजी के लिए? हम लोग अंडर ग्रेजुएट, मैं आर्ट्स एंड कॉमर्स लेती हूँ इस कॉलेज में, तो अंडर ग्रेजुएट के लिए भी है ना मैडम? और इनफैक्ट अभी ये ईपीजी पाठशाला में भी नए कोर्सेज नहीं दिए जा रहे, क्योंकि अब थोड़ा सा इसमें और एड करके स्वयं के कोर्सेज बन जाते हैं. ईपीजी पाठशाला पहले हुआ करता था, पहले भी बने हुए हैं, बट अब ये पूरा बंद हो गया. उन्होंने क्या किया, अभी ये ईपीजी पाठशाला में ही कुछ और एडिशनल अमाउंट देके उसको स्वयं के कोर्सेज में कन्वर्ट किया जा रहा है. तो ये स्कीम चली गई मैडम. अभी ये स्वयं के अंडर में हम अंडर ग्रेजुएट्स के लिए ले सकते हैं ना? बता सकते सीईसी बना रहे हैं ना? बिल्कुल बना रहे हैं, बिल्कुल. ठीक है मैडम, थैंक यू. यू कैन अप्लाई फॉर. इंट्रोड्यूस योरसेल्फ. गुड आफ्टरनून मैडम. आई एम लता कोल्हे, इंग्लिश डिपार्टमेंट, धनवटी नेशनल कॉलेज, नागपुर. आई हैव ऑलरेडी डन वन शॉर्ट टर्म कोर्स ऑन अर्पित लर्नर्स फ्रॉम आरटीएम यूनिवर्सिटी.
And presently, at present, I am doing one short-term course from Gujarat University. Okay. Under Arpit. Arpit mein koi short-term nahi rehte, madam. Pure refresher courses rehte. There was one condition that for associate means placement, one e-certificate is needed. So I am doing that course. So it doesn't matter. Aapka ho jayega, complete ho jayega when you will get certificate that you can add in your CAS proposal. That will be counted. Yes. I just want to ask one question to you that jo Arpit Learners wala jo course tha, uska e-certificate mil sakta hai kya mujhe? Milega. Jab aapki exam aap clear karenge, tabhi milega. Exam rahegi uski. Aap exam successfully attempt karenge, uske baad hi aapko certificate milega. Theek hai, thank you, madam. You need to appear for the exam for certificate. Good afternoon, ma'am. Dr. Muktai Chavandev from Dr. Punjab Rao Deshmukh Institute of Management. Hello, Muktai. Kaise hain aap? Ekdam badhiya, ma'am. Bahut dinon baad aapka lecture suna and all very insightful and very interesting as usual. Ma'am, mera fast kiya, madam Muktai, madam. Haan, maine dekha. Haan. Bas speedily bhara, ekdam express train jaise gayi. नहीं मैम, पर बहुत ही अच्छा था. एंड मुझे सिर्फ एक सवाल है जो नमिता ने जब पूछा, शी सेड दैट कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है और नहीं कर पाएंगे. सो मैम, यूनिवर्सिटी अप्रूवल इज कंपलसरी, दैट्स व्हाट यू आर सेइंग, राइट? फुल टाइम टीचर. फुल टाइम टीचर मींस अप्रूवल लेटर चाहिए ही. सो अदर देन इफ दिस वी आर डेवलपिंग एनी अदर यू नो ऑनलाइन सर्टिफिकेशन, वी कैन मेक इट फॉर अदर थिंग्स ऑल्सो लाइक यूडेमी और अनअकैडमी और समथिंग लाइक दैट. लेकिन मैडम, ये जो स्वयं के रहते हैं ना, इनका अपना सॉफ्टवेयर है. ये और सॉफ्टवेयर रहते हैं ना, ये स्वयं 2.0 करके सॉफ्टवेयर दे गिव यू फॉर लॉन्चिंग एंड डिलीवरिंग सब वो. यस, बट देन हम लोग जैसे अभी अप्रूवल नहीं है, 14 इयर्स का एक्सपीरियंस है, बट देन डोंट हैव अप्रूवल लेटर फ्रॉम यूनिवर्सिटी, सो वी कैन नॉट डेवलप कोर्सेस, राइट? एक उसमें है, MOU करना पड़ता है किसी पब्लिक यूनिवर्सिटी के साथ में, बट अभी तक किसी ने किया नहीं है. यदि आपको इंटरेस्ट है तो आई कैन गिव यू अ कॉन्टेक्ट. Name of that, yes, of that contact person, you can contact him. UGC के आपको बता सकते हैं. Actually, इसमें एक clause दिया हुआ है कि if a private person wants to develop his or her course, so वो उनको एक MOU करना पड़ता है NMC या National MOOC Coordinator और यो particular institution के साथ में. So that is one of the thing, but वो मैंने ज्यादा elaborate नहीं किया क्योंकि अभी उसके बारे में कुछ मुझे मालूम नहीं है ज्यादा. अच्छा अच्छा, ठीक है ना मैम, आई विल गेट इन टच विद यू. बट थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम मैम, इट वाज लवली टू यू एंड लिसन टू यू अगेन. थैंक यू सो मच. मैम, एक मैंने कोर्स किया था स्वयं का एक, और 29 अगस्त 2021 को एग्जाम भी दी थी, वो क्लियर भी कर चुके, लेकिन उसका सर्टिफिकेट अभी तक नहीं आया. आया होगा सर, आप अपने वो कोर्स के पेज में जाइए और जहाँ मैंने आपको ये एक बताया था ना, जहाँ पे आपके मार्क्स आते हैं उसके नीचे में एक सर्टिफिकेट. नहीं, नहीं, वो सिर्फ मार्क्स का है, लेकिन वो जो आपने अभी जो सर्टिफिकेट बताया फोटो वाला, वो है ना सर, वहीं पे आपको लिंक एक आएगी उसी मार्क्स के नीचे साइड में, वहां पर एक आपको लाइन दिखेगी, उसका हाइपर लिंक रहेगा, उसको क्लिक कीजिए, आप सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं. या तो आप क्या कीजिए, आपका जो कोऑर्डिनेटर था ना, वो कोऑर्डिनेटर को आप मेल कीजिए कि मुझे सर्टिफिकेट नहीं मिला अभी तक. वो बराबर करते हैं, उनकी जिम्मेदारी ये देने की, जैसे मुझे कोई करता है तो मैं उनको उनके प्रॉब्लम सॉल्व करती हूँ, वैसे आपको वो या तो जब स्वयं के होम पेज में वो जो दिख रहा था वहीं पे आप क्लिक करते तो आपको सर्टिफिकेट का सिंबल है वहाँ, किया मैंने कि नहीं हो रहा है. नहीं, अभी आप वो कोर्स जो था ना आपके कोर्स में, आप मैंने अभी जो आपको जहाँ पे मार्क्स का दिखा है ना, वो मार्क्स वाले पेज में जाइए और वो पेज में आपको सबसे नीचे में एक रेड फॉन्ट से या किसी और कलर से दिखेगा, उसको आप सिर्फ क्लिक कीजिए, तब यू विल बी एबल टू डाउनलोड योर सर्टिफिकेट. अभी है या नहीं आपको देख लीजिए, और नहीं होगा तो आप अपने कोऑर्डिनेटर को बोलिए कि ये अवेलेबल नहीं है. ठीक, वो भी थैंक यू. उन लोगों का काम है सर, उन्होंने देना चाहिए. ठीक है, और कोई क्वेश्चंस है? गुड क्वेश्चंस, बहुत मजा आया मुझे ऑर्गेनाइज करने में, कंडक्ट करने में सेशन. So thank you so much Vaishali ji, और thank you Jiskar sir, thank you once again. मैं leave कर सकती हूँ session? Yeah, एक minute ma'am. Thank you ma'am for your wonderful session.
मैडम एक्सप्लेन स्वयं कोर्सेस मूक ईपीजी पाठशाला एंड हाउ टू मेनली हाउ टू डेवलप योर ओन मूक कोर्सेस सच ए नाइस सेशन मैम थैंक यू सो मच थैंक्स अ लॉट मैम थैंक यू वेरी मच आई रिक्वेस्ट डॉक्टर मुक्ताई देव मैडम टू डिलीवर ए वोट ऑफ थैंक्स It was indeed a great pleasure to have someone like Rekha Sharma ma'am to talk to us about Swayam and MOOCs. I, on behalf of Dhanvati National College and the IQAC team of Dhanvati National College, thank you ma'am from the bottom of my heart because aaj ki date mein this has become the need of the hour. जो क्वेश्चन अभी सर ने पूछा एंड जो आपने सेशन में बीच में बताया था वही मैं रिलेट करना चाहूंगी दैट इट्स द नीड ऑफ द आवर टू लर्न एंड रीलर्न समथिंग लाइक यू नो स्किलिंग एंड अपस्किलिंग का जो चल रहा है पूरा आज की डेट में सो दैट हैज बिकम एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस टू step up and take all these initiatives जिसको हम लोग बोलते हैं ज्ञान की गंगा हर बच्चे तक पहुंचाए जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी कहा है and all these efforts taken by the government it is our duty our responsibility as educators to take this forward and thank you so much ma'am for your valuable time and your guidance and we look forward again to hearing from you very very soon in near future and we will have a workshop again with you ma'am thank you so much and thank have you. A good day to all the participants thank you ma'am aapke yahan ke to mentor thank you ma'am hai aapke jo swayam ke mentor sir hai mba ke wo to bahut active rehte hain hamesha ji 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 is very active yes inshallah muktai dev madam thank you so much chaliye thank you so much thank you ma'am thank you yes. आपको कभी भी कुछ प्रॉब्लम लगता है कुछ डेवलप करना है यू कैन कॉन्टेक्ट मी एनी टाइम वैशाली मैडम यू कैन गिव माई फोन नंबर मोबाइल नंबर यू कैन कॉन्टेक्ट मी थैंक यू मैम यू वन सेकंड मैम का नंबर बताइए सर थैंक यू ऑल द पार्टिसिपेंट्स आई एम लीविंग द मीटिंग नाउ ओके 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 मैम थैंक यू ऑल द पार्टिसिपेंट्स Participants are requested to please fill up the feedback form. Madam, please share PPT to Thank all. You. Hello. We will be sharing the link for the YouTube session with you all on your mail IDs, or you can simply go to Dhanvati National College, Nagpur. It is our YouTube channel, and you know, refer to the recording later on as well. No, we required PPT. Sir, PPT is not shared by ma'am. Please request her. Thank you all.